making. Stop what you're making. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power, you're as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? यो क्या हाल चाल है भाइयों। आज थोड़ा से लेट हो गए हम लोग, एक्चुअली थोड़ा नींद ज़्यादा लग गया। कल जिम में गया भाई, थक गया पता नहीं क्यों, बट इट्स ओके। वापस से हम रिकवर हो रहे हैं, धीरे धीरे रिकवरी ले लेते हैं और चालू कर लेते हैं। आज तो एफडी का कस्टम नहीं है, आज पता नहीं क्यों, बट एफडी का एंड ब्रोकर का दोनों का कस्टम आज नहीं होने वाला है। फिलहाल के लिए हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं अपना नॉर्मल स्ट्रीमिंग, जिसमें हम कर लेते हैं बूम बाम। भाई 49 रिक्वेस्ट आ चुके हैं पता नहीं क्यों। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। ये देखो भाइयों, रिक्वेस्ट देखो भाई, इसमें से कोई अपने बंदे हैं तो अपने नाम हमें चैट कमेंट में बता दो, चैट में बता दो। बाकी तो आप लोगों को पता है हम सबको एक्सेप्ट नहीं करने वाले हैं। भाई बंदे इतने हैं क्या ये बताओ भाई, सब रिक्वेस्ट कैसे आ गए, कभी आ गए कुछ समझ में नहीं आया। फुल बूम बाम हो गया गाइस रिक्वेस्ट का। तो चलो गाइस फिलहाल के लिए चालू कर लेते हैं, डायरेक्टली कर देते हैं बूम बाम, अपना लिविक मार लेते हैं फटाफट। मिसेस टाइटेंस हेलो, क्या हालचाल है। Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. With every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. Then you reach your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till
I need a scope. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun. Yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Got a couple of more aspirin. I don't think I'll ever let you win. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold. Feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground. And I can find my way, even when I'm facing down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Never let them tell me who I am. If you try to shut me up, be damned. Putting on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Up in my car, driving to the club, playing guitar.
सारा सब चूते बन दिए भाई, सब सब पबजी चूतिया है तो ऐसे ही मर गया भाई, भाई बम्बाड़ी से भाई, क्या ही भाई, भाई गलत भाई, नेक्स्ट लेवल भाई, नेक्स्ट लेवल स्कैम। ओ भाई ओ इतना रिक्वेस्ट आया है, कोई अपना बंदा है तो बता दो फटाफट चैट में ताकि आप लोगों का रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर सकूँ। आपका आपका नाम लिखो यहाँ पे और फिलहाल के लिए हम लोग जाते हैं वापस से यहाँ पे। भाई हमारा नसीब ऐसा क्यों है वायर, भाई नेक्स्ट लेवल स्कैम गाइस, गलत सीन, बहुत ही बड़ा नेक्स्ट लेवल। नेफेक्स का म्यूजिक बंद कर देते हैं भाइयों। क्या ही बताओ यार, छी बे छी बे। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे ब्रोकोड के वंश का मैसेज आ रहा है ऑफिशियल का, तो वो बता रहे हैं कि यहाँ पे ब्रोकोड्स के होने वाले हैं कस्टम, चलिए देखते हैं फिलहाल के लिए क्या होने वाला है। और मेरे भाई तू यहाँ पे हाइड्रा, वापस तू हाइड्रा आ गया, हट उधर कौन जाएगा बे, पागल वागल है क्या, क्रैब ग्रास चल जाने का है तो। भाई लिविक आ रहे हो भाई तुम लोग, लिविक लिविक समझता है ना तू, गाड़ी वाड़ी यार। ओ एक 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 साथी है, ओ ऊपर एकेम दिखी, गाइस वंश का मैसेज आ गया है ब्रोकोड के, अभी वो अभी हमारा एक और ये होने वाला है स्क्रीम्स होगा अभी इसके बाद में, 11 o'clock एंड 12 o'clock का होने वाला है स्क्रीम्स। अरे तो फिलहाल के लिए हम लोग कर लेते हैं मज़े फुल बूम बाम, चलो भाई रश मारने पड़ेंगे उधर भी इधर। क्या बे तुम लोग कैसा गुंडा बनेगा बे, कैसा ब्रो कैसे गुंडा बनेंगे, इसको बोलते हैं सिचुएशन को पैनिक कराना। नेड मार दिया बे, हट कैसे गुंडा बनेंगे बे तुम लोग, चलो फिलहाल के थोड़ा बैंड वैंड मार लेता हूँ गाइस, बैंडेड वैंडेड मार लेता हूँ और इसके बाद में फिर बूम बाम करने के लिए निकल जाते हैं। फिलहाल के लिए लेते हैं जरा ये रेडबुड वेलबुड पी लेते हैं ब्रो, हेलमेट तो है नहीं अपने पास में, ऐसे ही निकल जाते हैं और का। अच्छा एकेएम चलाते हैं, चलो भाई इसकी माँ का कौन कर रहा है बे मारा मारी।
जो जागा है का ऑलरेडी मेरे भाई अभी ब्रोकोड के कस्टम थे यार, ये तो टाइम पास के लिए फुल बूम बाम मार रहा हूँ। देख मैं बिना हेलमेट का जा रहा हूँ, तेरा भाई बिना हेलमेट का कमांडो खेल रहा है भाई, फुल कमांडो पोजीशन। भाई हग दिया भाई, गंदा हगा, मार दे बे, मेरा अकेला हूं मैं, मेरा बंदा उधर हग रहा है कहीं और, मेरे को जाने के कस्टम में। हाँ भाई तू हगते रही यहाँ पे, चल भाई टाटा बाय बाय, सी यू, अच्छा लगा तेरे साथ खेल के, कभी मत आना वापस मैचिंग में। ऑल राइट गाइस, तो बी राइट बैक का यहाँ पे लगा देते हैं और अपने वंश भाई के जो कस्टम्स है ब्रोकोड के तो उसमें चले जाते हैं फिलहाल के लिए। रूम अपना करने वाले हैं हम कास्टिंग, यार तेरे साथ में खेलना यार ऑलरेडी, आप ली EXT हाई का, अरे नहीं रे वो लोग नहीं खेल रहे यार, वो लोग ये नहीं किया क्या अपना पबजी वबजी डाउनलोड नहीं किया बोलते हैं, वो सब सीन चल रहा है अभी पता नहीं क्या। EXT भाई, EXT भाई नेक्स्ट लेवल है भाई, ये पेगा ने डाउनलोड किया है सिर्फ बोलता है, सब लोगों ने डाउनलोड नहीं किया बोलते हैं पता नहीं क्या। कोई बात नहीं कोई बात नहीं, अपना अगर पब्लिक है तो फिर बना लेंगे। म्यूजिक बंद कर, अरे म्यूजिक चालू है क्या अभी तक? ओ भाई नेक्स्ट लेवल चालू है, म्यूजिक किधर चालू है भाई, कुछ भी जॉय, अबे म्यूजिक बंद है, तू फॉरवर्ड कर, फास्ट फॉरवर्ड कर साला कुछ भी एजरियल मेरे भाई, रुक जा रुक जा भाई, पासवर्ड आ, ये ब्रो कोड के बंदे के कस्टम्स में हम आ चुके हैं यहाँ पे, लेट्स गो गाइस। तो फिलहाल के लिए आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये है अपने ब्रो कोड्स के बंदे फुल बूम बाम वाले, और म्यूजिक गाइस चालू है नहीं, अभी हमने चालू कर दी, ये अभी नेफेक्स चालू कर दिया, क्या आप लोगों को बराबर से आवाज आ रहा है हमारा? ऑल राइट, तो गाइस जैसे कि हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे ब्रोकोड्स के कस्टम्स अभी तक हो रहे हैं, आज ब्रोकोड्स के कस्टम्स हो गए हैं, FTD के कस्टम नहीं थे, FTD के ज़्यादा बंदों ने डाउनलोड नहीं किया है मैप, तो धीरे धीरे मैप डाउनलोड जब भी करेंगे बंदे तभी FTD के कस्टम्स भी होने वाले हैं यहाँ पे। What is this behavior, भाइयों तुम लोग गए कहाँ पे? फिलहाल के लिए हम लोग एक काम कर लेते हैं गाइज, हम लोग थोड़ा सा डिले लगा देते हैं, तो आपको 1 मिनट का वेट करना पड़ेगा, 1-2 मिनट का, तभी तो डिले लग जाएगा। डिस्कॉर्ड भाई डिस्कॉर्ड बंद करना पड़ेगा, डिस्कॉर्ड क्विट कर रहा हूँ। कोल्ड वाटर गाना लाओ मेजर लेजर सर, अरे मैं लगाएगा डाउनलोड करना पड़ेगा, अरे मेरे भाई ऑलरेडी मैं स्पॉटिफाई के ऊपर नहीं लगा रहा हूँ, स्पॉटिफाई हैवी ऐप है ना इसके लिए, उसके ऊपर नहीं लगा रहा हूँ मैं, डायरेक्टली पूरा प्लेलिस्ट डाउनलोड करता हूँ नेफेक्स का जैसे है, और उसको इसमें प्ले करना पड़ता है, इसमें लगाना पड़ता है OBS में डाल के उसको फिर प्ले करना पड़ता है बैकग्राउंड में। 7 seas, 7 directions, 7 miracles, चले देखते हैं गाइस कौन से टीम यहाँ पे आने वाले हैं। UDA की टीम आ चुकी है, चोको की टीम यहाँ पे आ चुकी है, फिलहाल के लिए गाइस 1 मिनट के लिए वेट करिए, हम अब यहाँ पे लगा देते हैं डीले।
अप्रॉक्सीमेटली 1 से 1.5 मिनट का डिले ताकि किसी पब्लिक को यहाँ पे एडवांटेज ना मिले। और जैसे कि हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे आपको वेट करना पड़ा है, तो 1 मिनट के बाद में चालू होने वाला है अपना ये स्ट्रीम वापस से। थोड़ा सा आपको लगेगा कि लैग हो रहा है, पर ये लैग नहीं है, ये एक्चुअली अभी कलेक्ट कर रहा है डेटा और बाद में आपको फिर डिले मार के भेजेगा। तो यही होता है भाइयों। जैसे कि हम लोग ने देखा है यहाँ पे ब्रोकोड के बंदे ब्रोकोड का कस्टम हम लोग कास्ट कर रहे हैं और नए टीम्स आ रहे हैं। यूएनवी को हमने पहली बार देखा है, ऑनिक्स को शायद से हमने देखा था पहले, ई एल एक्स के बंदों को भी हमने नहीं देखा था, शायद से हमने उनको कास्ट नहीं किया था यहाँ पे। पर चलिए देखते हैं गाइस, बंदे तो भाई ओपी ही रहेंगे ऑफकोर्स, बिकॉज इनके पास में है टाइटल। नोवा की टीम आ चुकी है, नोवा पनिशर अनिरुद्ध टॉक्सिक एंड ट्रैक्स। क्या यहाँ पे वी ट्राइड की टीम आने वाली है? ओएफसी के बंदे भी यहाँ पे आ रहे हैं धीरे धीरे। वी ट्राइड के वात्रे यहाँ पे आ चुके हैं, वी ट्राइड के बंदे भी यहीं पे है नजदीक में, कोई बात नहीं गाइस। तो वी ट्राइड के जैसे कि हम लोगों को दो लाइनअप देखने मिलते हैं, क्या हमें इस बार भी वी ट्राइड के दो लाइनअप देखने मिलेंगे या वी ट्राइड का सिर्फ एक ही लाइनअप होने वाला है यहाँ पे आज के लिए? चलिए देखते हैं। और बाकी सब कुछ तो आप लोगों को पता ही है गाइस, यहाँ पे चोको की टीम भी आती है। चोको की टीम के साथ में जी जी गैंग जो कि है ग्रीटी गैंग भी यहाँ पे आ जाती है। तो ग्रीटी गैंग के लूसीफर यहाँ पे आ चुके हैं, लूसीफर अपना अकाउंट खो बैठे हैं जो कि ग्लोबल अकाउंट था, कोरियन अकाउंट से आ रहे हैं लूसीफर पर। लूसीफर भाई आप लोगों को तो जैसे पता है लूसीफर यहाँ पे कुछ ये नहीं करने वाले, सब बूम बाम कर दे। कलेक्टर का टैग तो इनके पास में पहले से ही है, इसका मतलब आप सोच सकते हैं कि लूसीफर के पास में बहुत कुछ है। और गाइस तो आपको हमारा जो कमेंट का आंसर है वो मिलेगा 1.5-2 मिनट के बाद में, 2 से 2.5 मिनट के बाद में, क्योंकि यहाँ पे हमने डिले लगा दिया अप्रॉक्सीमेटली 300 या 200 सेकेंड्स का डिले लगा दिया। चलिए देखते हैं क्या होने वाला है। यूपी 50 के केएसआर को हमें देखने मिल रहा है, यूपी 50 के भी बंदे यहाँ पे आ रहे हैं फटाफट आज के अपने क्लैन में बैठे। बॉब के बंदे भी आ चुके हैं, ड्रॉइड वाइटी यहाँ पे आ चुके हैं। ऑलराइट गाइस, तो जीजी का एक लाइनअप हमने देख लिया है, हमको पता ही है लूसीफर स्पाइक फ्लैश एंड डाकू, ये है जीजी का लाइनअप। चोको का तो आपको चोको के केओस देखने ही मिलेंगे, बग मिलेंगे, स्काईबॉट भी कभी कभी देखने मिलते हैं, ऑलमोस्ट सब स्क्रीन में स्काईबॉट रहते हैं। जट यहाँ पे नए आ रहे हैं चोको के, जाट वो हमने शायद से कास्ट नहीं किया रहेगा, शायद से जाट आते हैं पर हमने अभी पहली बार देखा है जाट को खेलने के लिए। और टीम F4 भी यहाँ पे आ रही है एक के पीछे एक। बंदे ऑलरेडी आ चुके हैं गाइस, क्या यहाँ पे लॉबी हमें 90 प्लस देखने मिलेगी? चलिए देखते हैं क्या होने वाला है। फिलहाल के लिए हमारे यहाँ पे स्ट्रीम के ऊपर है 4 व्यूवर्स एंड वेलकम एवरीबॉडी, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। चलिए देखते हैं आप लोगों को क्या लगता है यहाँ पे कौन जीतने वाला है, फटाफट बता दो। टाइटल चेंज करना पड़ेगा, हमें लगा कि आज ब्रोकोड के स्क्रीम्स नहीं है पर वंश भाई ने हमें मैसेज कर दिया, तो यहाँ पे पहले टाइटल चेंज कर लेते हैं, कस्टम स्क्रीम कास्टिंग कर देते हैं ताकि यहाँ पे कोई बंदे ज्यादा आ जाए।
ओके, तो टाइटल हमने कर दिया है चेंज इनविटेशनल. इनविटेशनल, अरे भाई ये टाइटल को भग क्या हो गया, इनविटेशनल टीटीशनल क्या है ये. हाँ ये देवा, ओ भाई मेरे को मारो, टाइटल चेंज करो वापस. स्ट्रीम्स भाई, स्क्रीम बोलते भाई. और गाइस, तो आप लोगों को यहाँ पे गाने का आवाज भी कम आ रहा, थोड़ा सा गाने का आवाज बढ़ा देते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे जोश को बढ़ा देते हैं. हाउ इज द जोश गाइस. अरे तो इसको हमने गाने को थोड़ा सा बढ़ा दिया है ताकि हमें भी मजा आए यहाँ पे गाना सुनने में. नेफिक्स फिलहाल के लिए हमने चला के रख दिया है. टीम 22 तो नॉर्मल जैसे हमें देखने मिलती है. यूडीए की टीम ने स्लॉट नंबर 24 पकड़ लिया है. नॉर्मली इसका स्लॉट नंबर 1 रहता है पर आज स्लॉट 24 पकड़ लिया है. चलिए देखते हैं यहाँ पे कौन कौन और कौन कौन आने वाला है. हैवॉक के बंदे भी यहाँ पे आ चुके हैं. हैवॉक, ड्रैगन ओपी, मैक्स ओपी, एचबीआर ओपी एंड फ्रैंकी ओपी. हेट के बंदे आ रहे हैं धीरे धीरे. तो लॉबी हो चुकी है 80+. सेवन डायरेक्शंस के बंदे यहाँ पे आ रहे हैं. तरुण वाईटी यहाँ पे आ चुके हैं. राज रजोत रजत ओपी यहाँ पे आ गए हैं ऑलरेडी. एम एन पी के गॉड फादर यहाँ पे आ चुके हैं. गॉड फादर की भाई फ्रेम बहुत पसंद आई. ओ भाई ओपी, ओहो गॉड फादर की फ्रेम ओपी बोलते. I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. कॉन्क्यूरर, ओ चार बंदे ने मैप डाउनलोड नहीं किया है गाइस, मे बी उनको निकाल दिया जाएगा. चले देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है. ब्रोकोर्स के बंदे यहाँ पे फिलहाल के लिए स्पेक्टेट में बैठ गए हैं. और तो मैच हो चुकी है स्टार्ट गाइस. हम लोग बंद करने वाले हैं यहाँ पे गाने को ताकि आप लोगों को बराबर से मैच का आवाज आ जाए. और ये मैप होने वाला है मीरामार का. टाइम अभी तक है 113 सेकेंड्स और 113 सेकेंड में चलिए फिलहाल के लिए देख लेते हैं यहाँ पे हॉट ड्रॉप्स कौन से हो सकते हैं. नॉर्मली पिकाडो, पावर ग्रिड, सैन मार्टिन, ग्रेवयार्ड, मॉन्टेन्यूवियो, एल पोजो एंड एल अजहर, ये अच्छे अच्छे ड्रॉप्स है. लॉस लियोनास एंड इम्पाला भी अच्छे ड्रॉप्स है पर यहाँ पे थोड़ा सा दूर पड़ जाता है और जैसे ही जोन आना चालू होता है फिर प्रॉब्लम हो जाता है. चलिए पर ये सब डिपेंड करता है कि हमारा
जोन कहाँ पे आने वाला है? अगर जोन ने हार्ड शिफ्ट कर दिया साउथ साइड में, साउथ ईस्ट की तरफ, तो लॉस लियोनास एंड इम्पाला बहुत ही अच्छे ड्रॉप होने वाले हैं। फिलहाल के लिए हमारा एक ही मोटो है कि भाई देखना है कि सबसे पहले फ्लाइट पाथ कहाँ पे आता है। फ्लाइट पाथ क्या नॉर्थ की तरफ जाता है, वेस्ट की तरफ जाता है, ईस्ट ईस्ट या साउथ ईस्ट साउथ वेस्ट, चलिए देखते हैं। उसके ऊपर पूरा गेम होने वाला है बंदों का, और बंदों के नॉर्मल ड्रॉप जो है वो तो आप लोगों को पता ही होंगे। हमें अभी थोड़ा टाइम लग जाएगा उसको इवेल्यूएट करने के लिए कि बंदों के नॉर्मल ड्रॉप्स कहाँ पे होने वाले हैं, वीट राइड के बंदे। चलिए देखते हैं फिलहाल के लिए यहाँ पे बंदे कितने आ गए हैं और कौन से टीम में कौन से बंदे बैठ गए हैं। तो यहाँ पे टीम नंबर 7 जो है वो UP50 के KSR खेल रहे हैं। WC से इनको लोन के ऊपर लिया गया है, और TD के बंदे, TDNA के बंदे यहाँ पे टीम नंबर 8 में बैठे हैं। हैवॉक के बंदे जो है वो टीम नंबर 9 में बैठ चुके हैं। F4 के बंदे टीम 11 में बैठ चुके हैं। 7 डायरेक्शंस के बंदे उसमें है तरुण YT, रीपर एंड रजत OP यहाँ पे टीम 12 में बैठ चुके हैं। साथ ही साथ में इनके पास में है एक और प्लेयर जो कि है मिस्टर तांडव OP। AES के बंदे यहाँ पे जो है वो है 14 नंबर टीम में बैठ चुकी है। UNV के डॉज AK, मायरी एंड पपेट यहाँ पे, और मैच हो रहा है चालू। फ्लाइट पाथ हमारा अभी स्क्रीन के ऊपर आने वाला है। ये है फ्लाइट पाथ, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में जा रहा है। जैसे कि आप लोगों को हमने बोला, लॉस लियोनास एंड इम्पाला बहुत ही अच्छे ड्रॉप्स हो सकते हैं। चलिए देखते हैं गाइस यहाँ पे बंदे क्या करते हैं, क्या बंदे वहीं पे उतरने वाले हैं या बंदे कहीं और दूर उतरने वाले हैं। फिलहाल के लिए OFC के बंदे को हम लोग देख रहे हैं, सिर्फ दो ही प्लेयर खेल रहे हैं, साथ ही साथ में एक बाबा OP भी खेल रहे हैं इनके साथ में। ELX के बंदे भी यही पे है। चोको की बंदों की पूरी एक लाइनअप आ चुकी है, GG की एक लाइनअप है। वी ट्राइड के बंदे हमें नहीं देखने मिल रहे हैं शायद, जी नहीं, वी ट्राइड के बंदे हमें नहीं देखने मिल रहे हैं। शायद से बंदे यहाँ पे उतरे जा रहे हैं, और हम लोग फिलहाल के लिए टीम नंबर 1 को देखे जा रहे हैं, वी ट्राइड के वात्रे को देखे जा रहे हैं, जो लोग जाने वाले हैं मे बी ग्रेव यार्ड की तरफ। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। सब पूरे के पूरे बंदे उतर चुके हैं यहाँ पे, एक के पीछे एक उतरते हुए। लॉस लियोनास में कम से कम 4 टीम उतर चुकी है, और कोई भी टीम यहाँ पे नज़दीक में नहीं है। वहीं पे एक टीम जो है टीम 15 एंड 11 एक ही जगह पे जा रही है, अल अज़हर। टीम नंबर 9 हैवॉक एंड टीम नोवा एक साथ में उतर चुकी है। वी ट्राइड के बंदे बंदों के यहाँ पे पैराशूट्स खुल चुके हैं। टीम 17 एंड टीम 1 एंड अलॉन्ग विद टीम 21 यहाँ पे मे बी फाइट लेने वाली है। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। साथ ही साथ में टीम 1 को हम लोग अभी फिलहाल के लिए देख रहे हैं। टीम 1 को यहाँ पे गन्स मिल रहे हैं एक के पीछे एक, फिलहाल के लिए डेदर ईगल एंड उजी चौधरी जी के हाथ में, उजी लेके आगे बढ़ रहे हैं। एक्सचेंजेड नहीं मिला है अभी तक इनको, और इनके पास में है लेवल 2 का हेलमेट, अभी तक एक भी वेस्ट नहीं मिला है। चौधरी जी धीरे धीरे आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे टीम 17 इनके नज़दीक में है। ये अकेले प्लेयर जो है वो अपने टीम से थोड़े से फैल चुके हैं। यहाँ पे इनको प्रॉब्लम बहुत बड़ी हो सकती है, पर वहीं पे इनके जॉली भैया भी नज़दीक में है। टीम नंबर 4 थोड़ा ज़्यादा ही नज़दीक में आ चुके हैं। 21 के 21 के बंदों ने पैराशूट खोल के सिर्फ ग्लाइड करे जा रहे हैं यहाँ पे, और साथ ही साथ में यहाँ पे टीम 6 एंड टीम 9, टीम 6 का जो एक बंदा है वो मे भी यहाँ पे प्रॉब्लम में आ सकता है। हैवॉक के HBR OP यहाँ पे बंदे को देखने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे टीम 6 का बंदा इन्हीं के सर के ऊपर मंडरा रहा है जो कि है नोवा का पनिशर। तीनों बंदे यहाँ पे आ चुके हैं, FPP ले लिया है यहाँ पे नोवा पनिशर ने। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। FPP का लुक लेके यहाँ पे पनिशर बंदों को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, पर हैवॉक के बंदे सब तीनों के तीनों एक साथ आने की कोशिश कर रहे हैं, और यहाँ पे कॉली को नॉक कर दिया है किल फीड में। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं कॉली यहाँ पे नॉक हो चुके हैं, F4 के थार यहाँ पे नॉक हो चुके हैं, और ये पनिशर यहाँ पे चले गए, इनको कर दिया है नॉक, खत्म होने वाले हैं। पनिशर अकेले है यहाँ पे फिलहाल के लिए, तो इनको कर देंगे खत्म। हम लोग जाते हैं गाइस यहाँ पे टीम नंबर 17 के पास में। टीम नंबर 17 भी आतंक मचाने के ऊपर आ चुकी है। टीम नंबर 17 ने यहाँ पे एक बंदे को खत्म ही कर दिया है। वहीं पे हैवॉक के ड्रैगन एंड नोवा पनिशर को जैसे हम लोग ने देखा, WC के बंदों ने OFC के बंदों को यहाँ पे पेलना चालू कर दिया है, और ये सब फाइट चल रहे हैं यहीं पे नजदीक में, पेकाड़ो के नजदीक। OFC के मिलिटेंट बी ने यहाँ पे बंदों को मारना चालू कर दिया है। OFC के मिलिटेंट बी के ऊपर डबल बैरल है। WC के बंदे यहीं पे इनके नजदीक में है। OFC के फाइटर यहाँ पे मर चुके हैं इनके।
F4 के बंदे भी यहाँ पे पिक ऑफ हुए जा रहे हैं, यहाँ पे अभी फाइट चल रहा है, F4 के बंदे के बीच में भी फाइट चल रहा है गाइस। चलिए देखते हैं यहाँ पे F4 के बंदे कहाँ पे मरे जा रहे हैं। UNV के बंदे जो कि टीम नंबर 15 ने यहाँ पे पूरी की पूरी टीम खत्म कर दी है यहाँ पे F4 की। फिलहाल के लिए OFC मिलिटेंट यहाँ पे अकेले वेट कर रहे हैं। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं गाइस यहाँ पे दो के स्प्लिट में आ चुकी है टीम नंबर 18 और यहाँ पे नेट जा रहे हैं। ये पहला वाला नेट गया, यहाँ पे बाबा ओपी को नॉक कर दिया है। डब्ल्यू सी के पैंथर BTF यहाँ पे आगे बढ़ जा रहे हैं। स्कारल ले लिया हाथ में, मिलिटेंट ने ऑलमोस्ट इनकी हेल्थ लो कर दी है। वेक्टर लेके पैंथर आगे बढ़ने की कोशिश और ये मिलिटेंट को यहाँ पे खत्म कर दिया है FTW साइको FTW ने। तो यहाँ पे ये वाली फाइट हो जाती है खत्म और इस साइट का डोमिनेंसी लेके जाते हैं टीम नंबर 7। फिलहाल के लिए सब बंदे यहाँ पे आराम से हैं। 70 के बंदे थोड़े से यहाँ पे नजदीक में है दूसरे वाले टीम के साथ में। चलिए देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या होने वाला है, क्या 70 के बंदे यहाँ पे किसी को पिक ऑफ कर पाएंगे। थोड़ा सा बहुत ज्यादा दूर है बंदे के, अभी रोटेशन आने बाकी है। जोन साउथ वेस्ट के डायरेक्शन में ही बन चुका है, सेंटर ऑफ द फ्लाइट पाथ बन चुका है। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। रजत ओपी को हम लोग देख रहे हैं, रजत ओपी तो यही पे वेट कर रहे हैं। रजत ओपी मेरे को लग रहा है इनका इंटरेक्शन का सीन हो चुका है यहाँ पे। रजत ओपी चले गए हैं ऑफलाइन, इनके बंदे जो टांडव ओपी जो है वो आराम से यहाँ पे लूटने के ऊपर आ चुके हैं, लूट रहे हैं। चलिए याई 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 याई, ये टांडव का तो सीन भाई, टांडव के सर के ऊपर के बाल छोड़ो भाई इसके भाई, ये तो क्रो का भाई आउटफिट लेके यहाँ पे बैठ चुका है भाई। भाई कितने पंछियों को मारा है भाई, याई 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 भाई, गलत सीन। तरुण वाइटी यहाँ पे हेल्थ लो भाई, टीम एक्सटीआर के रिफ्लेक्स ने बंदों को पिकअप करना चालू कर दिया। यूडीए के बंदे यहाँ पे मरे जा रहे हैं गाइस, यूडीए के बंदे यहीं पे नजदीक में है और यहाँ पे यूडीए के बंदे या एक के पीछे एक कार्टून यहाँ पे मर चुके हैं। कार्टून मर के यहाँ पे शेन को हम लोग देखने वाले हैं, शेन ने यहाँ पे हेल्थ को रेव कर दिया है, हेल्थ को यहाँ पे बैनर मारेंगे। टीम एनएक्स टीआर यहाँ पे आगे बढ़े, रिफ्लेक्स यही पे है। 7-6-2 लेके उन्हीं के साथ में ये जा रहा है, पहले वाला स्मोक इनके पास में। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं यूडीए के बंदे यहाँ पे आगे बढ़े जा रहे हैं, फ्रॉस्टी को देखने की कोशिश की जा रही है। फ्रॉस्टी यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं, मॉन्स्टर बॉय को देख रहे हैं, फ्रॉस्टी को यहाँ पे पिकअप कर लिया है, फ्रॉस्टी को यहाँ पे मार देंगे और ये नेट फेंके जा रहे हैं इनके ऊपर, इनके खुद के नेट इनके ऊपर लग रहे हैं और इन्हीं इनका एक ही बंदा अभी बाकी है। XTR का रिफ्लेक्स जो है वो अकेला बाकी है, बाहर निकल चुका है यहाँ पे स्मोक में मारने की कोशिश, अंधाधुन मारने की कोशिश पर यहाँ पे रिफ्लेक्स हो चुके हैं नॉक और रिफ्लेक्स अकेले है यहाँ पे जो कि हो जाएंगे डेड। रिफ्लेक्स के दूसरे बंदे जो है वो गाड़ी लेके आने की कोशिश कर रहे हैं, रिफ्लेक्स के पास में इनका एक बंदा जो है नेक्सस यहाँ पे उनको पिक ऑफ कर रहे हैं, इनको पिक किया जाएगा और फिर बाद में ये लोग जाने वाले हैं इन्हीं के दोस्तों के पास में। चलिए देखते हैं क्या ये लोग इन्हीं के बंदों को बचा पाते हैं यहाँ पे या नहीं। फिलहाल के लिए तो इनके पास में है मिराडो, मिराडो लेके ये लोग आराम से जाए जा रहे हैं, निकले जा रहे हैं। अभी देखते हैं क्या ये लोग डायरेक्टली वही टीम के पास में यूडीए के बंदों के पास में जाएंगे। जी हाँ, यूडीए के बंदों के ऊपर पूरा रश मारने की कोशिश की जा रही है। तांडव ने यहाँ पे रजत ओपी को नॉक कर दिया है, तांडव भी यहाँ पे नहीं रुक रहा है, रजत ओपी यहाँ पे हो चुके हैं नॉक। भाई तांडव ने तो अपने ही टीममेट को नॉक कर दिया। अच्छा वो ऑफलाइन थे इसके लिए शायद से नॉक कर दिया रहेगा रजत ओपी को। वही पे फिन मंदारा ने यहाँ पे बंदों को पिक ऑफ करना चालू कर दिया है। फिलहाल के लिए हम लोग देख रहे हैं फिन मंदारा है कहाँ पे। और है गाइस, तो जैसे कि हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे बंदे अभी रोटेशन मारना चालू करेंगे और फ्लिपकॉर्न ने TDNA के बंदे को एक बंदे को पेल दिया है। यहाँ पे हम लोग सेंट पाई को देख रहे हैं,
सेंपाई यहाँ पे स्मोक मारती हुई, स्मोक मार के अभी पहले हेल्थ को रैप करेंगे, वहीं पे ऊपर इनके बंदे जो है इनको पिकअप कर लिया गया है। फ्लिप गॉड ने यहाँ पे मारना चालू कर दिया, खत्म कर रहे बंदों को टैप टैप देके। फ्लिप गॉड यहाँ पे एडीएस लेके आराम से पहले जा रहे हैं। यहाँ पे एस्पा द बीटीसी यहाँ पे इन्हीं के नजदीक में मंडरा रहे हैं, पर क्या इनको पता है कि यहाँ पे एस्पा द बीटीसी है। बंदे यहाँ पे टैप टैप देके बहुत ही अच्छे पेले जा रहे हैं, पेल रहे हैं। चोको के चोको जो है वो आराम से यहाँ पे वेट कर रहे हैं बंदों को मारने की कोशिश। खुशी यहाँ पे नजदीक में है, इनके ऊपर फायर आ चुका है। फ्लिप गॉड को यहाँ पे पिक ऑफ कर लिया है सेनपाई टीम नंबर 22 के, यहाँ पे आराम से बंदों को कवर देने के ऊपर आ चुके हैं। यू ऑफ फादर ने यहाँ पे मिशन नेक्सस को कार 98 से कर दिया है पिक ऑफ, डायरेक्टली हेड मार दिया है भाई, बूम। यूडीए के शेन जो है यहाँ पे नेट मारने की कोशिश, मिस्टर नेक्सस यहाँ पे चले गए हैं। यू ऑफ फादर यहाँ पे है और इनके मॉन्स्टर बॉय आगे बढ़ चुके हैं। नोवा के बंदे बाजू से आ रहे हैं, नोवा के रैक को यहाँ पे पिकअप करने की कोशिश कर रहे हैं मॉन्स्टर बॉय। चलिए देखते हैं गाइस ये कैसे जाता है। यू ऑफ फादर यहाँ पे कार 98 के टपा टप टपा टप हेडशॉट मारने के ऊपर आ चुके हैं। मॉन्स्टर बॉय ने यहाँ पे रोटेशन डाल दिया है, पोजीशन चेंज कर रहे हैं, वो अपने बंदों के पास में सेफ स्पॉट में जा रहे हैं। रोटेशन मारने की पूरी कोशिश की जा रही है, नोवा को थोड़ा सा ऑफ गार्ड पकड़ने वाले हैं यहाँ पे। चलिए देखते हैं नोवा की टीम क्या करती है। फिलहाल के लिए तो हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे जो है टीम नंबर 25 थोड़ी सी यहाँ पे टीम 8 के नजदीक में है, पर ये लोग गाड़ी में बैठ के निकल चुके हैं। टीम 17 के नजदीक में आ रहे हैं यहाँ पे बंदे, और 15 के बंदे यहाँ पे आ चुके हैं, इनको मारने की पूरी कोशिश की जा रही है। टीम 15 को मारने की पूरी कोशिश की जा रही है, मायरी यहाँ पे है और इनके ऊपर ये जा रहा है फायर, हेल्थ बहुत ही लो कर दी है। एक और पपेट भी इन्हीं के साथ में है टीम नंबर 15 के, मायरी की गाड़ी को ऑलमोस्ट फोड़ दिया है और ये मायरी को गाड़ी से खत्म कर देते हैं साइरस। साइरस ने टीम नंबर 4 के बंदे ने यहाँ पे किल को पिक ऑफ कर लिया है, किल ले लिया है। साइरस यहाँ पे नहीं रुकने वाले, यूएनवी के एक के को यहाँ पे मारने की पूरी कोशिश की जा रही है, गाड़ी यहाँ पे फोड़ दिए एक के ने खुद से कवर के लिए। एक के यहाँ पे वेट कर रहे हैं आराम से, देख रहे हैं बंदे है कहाँ पे। पिन के मंदारा यहाँ पे लेट के रेजर्स लेजर्स पे देने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं पे नोवा ड्रैक्स को यहाँ पे पिक ऑफ कर दिया गया है। नोवा की टीम यहाँ पे प्रॉब्लम में आती हुई, नोवा के बंदे जो है यहाँ पे ईएलएक्स के बंदों के साथ में भिड़ चुके हैं। अभी ये हो गए हैं अनिरुद्ध नॉक यहाँ पे, वहीं पे इन्हीं के साथ में यहाँ पे टॉक्सिक ग्रुप ओएल आगे बढ़ रहे हैं, टॉक्सिक के ऊपर फायर जा रहे हैं, गाड़ी में बैठ गए हैं टॉक्सिक, गाड़ी में बैठ के यहाँ पे आगे बढ़ने की कोशिश। गाड़ी से उतरने नहीं वाले हैं टॉक्सिक, अभी उतर चुके हैं ये, डाउन जा चुके हैं, बैंडेड लगाएंगे और बैंडेड लगा के देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। टीम ई एल एक्स यहाँ पे डोमिनेंस ही दिखाती हुई नोवा ड्रैक्स को यहाँ पे खत्म कर दिया है, किल सिक्योर कर दिया है। टॉक्सिक के नूब ओएल यहाँ से निकल जाएंगे क्योंकि जीजी लुसिफर को यहाँ पे पिकअप किया जा रहा है, जीजी के बंदे भी यहाँ पे फाइट ले रहे हैं। डाकू यहाँ पे नजदीक में है, फ्लैश इन्हीं के साथ में, एंड लूसीफर को जो पिक ऑफ कर दिया गया है टीम नंबर 14 ने बहुत ही अच्छे से पिक ऑफ कर लिया है। स्पाइक ने देख लिया है यहाँ पे, स्पाइक वेट कर रहे हैं, स्पाइक शायद से इनको अभी पेलने के ऊपर आ जाएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे टीम नंबर 14 का क्या सीन होता है या यहाँ पे जीजी के बंदे कुछ कर पाते हैं या लूसीफर को पूरा पिक ऑफ करके खत्म ही कर दिया है गाइस। तो जैसे कि हम लोग देख रहे हैं गाइस यहाँ पे बंदे स्प्लिट हो चुके हैं, डाकू स्पाइक फ्लैश हमें कहीं पे नहीं दिख रहे हैं, फ्लैश एक्चुअली है कहाँ पे, ओ फ्लैश थोड़ा सा दूर है यहाँ पे लूसीफर से दूर, हमारे पीछे में यहाँ पे फ्लैश है, फ्लैश वेट कर रहे हैं। तीन बंदे यहाँ पे तीनों जगह पे वेट कर रहे हैं और शायद से धीरे धीरे यहाँ पे क्लोज इन किया जाएगा तीनों साइड से। चलिए देखते हैं यहाँ पे टीम नंबर 14 क्या ये एक के पीछे एक बंदों को पिकअप करके ख़त्म कर पाएगी या यहाँ पे पेल ली जाएगी। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे टीम जीजी के जो बंदे हैं वो सोलो खेलने के ऊपर आ चुके हैं, यहाँ पे सोलो के स्प्लिट्स में आ चुके हैं, वहीं पे
और गाइस यहाँ पे ऑनिक्स के बंदों को भी पिक ऑफ किया जा रहा है। ऑनिक्स के बंदे कहाँ पे है फिलहाल के लिए? ऑनिक्स के बंदों को पिक ऑफ किया जा रहा है। ऑनिक्स के हम लोग बंदों को देख रहे हैं। हैवॉक ड्रैगन को यहाँ पे पिक ऑफ कर दिया है। ऑनिक्स का एक बंदा यहाँ पे नॉक हो चुका है। आगे बढ़ रहे हैं ऑनिक्स के बंदे टीम 21 के नजदीक में। इनके एक बंदे को रेप दे रहे हैं मैक्स। यहाँ पे मैक्स की टीम आ चुकी है। टीम 21 को यहाँ पे देख लिया, स्पॉट कर लिया है स्कूबी ने। ऑनिक्स का जो क्रेटोस है वो आराम से नीचे आके अपने को रेव खुद को हील अप करेगा। फायर्स बहुत गंदे तरीके से आ रहे हैं यहाँ पे, बहुत ही गंदे तरीके से। और टीम 21 ने तो पूरा घेर लिया है इन लोगों को। फ्रैग गॉड का हम लोग देख रहे हैं। फ्रैग गॉड यहाँ पे देखने की कोशिश कर रहे हैं, ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। जोन यहाँ पे आ चुका है। जीजी के डाकू ने यहाँ पे एक को पिक ऑफ कर लिया है। डाकू यहाँ पे पिक ऑफ करे जा रहे हैं। डाकू धीरे धीरे क्लोजिंग कर रहे हैं यहाँ पे। और प्रिंस को पिक ऑफ करने की पूरी कोशिश की जा रही है यहाँ पे। जैसे कि हम लोगों ने देखा गाइस यहाँ पे जीजी के बंदे बहुत ही अच्छा होल्ड करते हैं। होल्ड करके भाई मारने की कोशिश करते हैं। एक बंदा नॉक हो गया तो फिर पुश करते हैं, पर यहाँ पे इनका एक बंदा खत्म हो चुका है। इसके लिए ये लोग पुश ऑफ नहीं करेंगे। योर फादर ने हैवॉक के ड्रैगन ओपी को यहाँ पे खत्म कर दिया है। 7D के बंदे यहाँ पे लड़े जा रहे हैं। राजपूत ने यहाँ पे बंदों को नॉक करना चालू कर दिया है। राजपूत का हम लोग देख रहे हैं गाइस। फिलहाल के लिए यहाँ पे राजपूत ने जो पेला है एक बंदे को, टीम नंबर 3 के बंदे को, क्या ही बंदों को ढूंढने की कोशिश पूरी की जा रही है। एक बंदा इनका हो चुका है नॉक, टीम नंबर 3 का। जीजी के बंदों ने यहाँ पे जोन में रोटेशन निकाल लिया है। वहीं पे 7D के बंदे ऑलरेडी जोन में है, तो ये लोग आराम से वेट करके बंदों को मारने के ऊपर आ रहे हैं। बहुत ही अच्छा सा रिज होल्ड कर लिया है यहाँ पे। और इनके ऊपर फायर आ रहा है, टरुन के ऊपर फायर आ रहा है। ये साइरस ने यहाँ पे मैक्स के एक बंदे की गाड़ी फोड़ दी गई है। टैप टैप देके आराम से होल्ड करने की कोशिश की जा रही है, पर इन्हीं के बाजू से जा रही है टीम नंबर 15, जो कि इनको नहीं दिख रहा है फिलहाल के लिए। टीम नंबर 15 यहाँ से जा चुकी है और रजत यहीं पे है। टीम नंबर 15 को मालूम है कि बंदे यहीं पे नज़दीक में है। रजत यहाँ पे गाड़ी के पीछे होल्ड करके बैठ लिया। रजत ने यहाँ पे एक एंगल ले लिया है। UNVK AK को हम लोग देख रहे हैं। UNVK AK को मालूम पड़ चुका है कि वहाँ पे बंदे हैं। रजत ने यहाँ पे कॉल दे दिया है कि बंदे यहाँ पे पीछे से आ चुके हैं। UNVK AK ने यहाँ पे ले लिया K98। और ये जा रहा है एक हेडशॉट तांडव ओपी को, बहुत ही अच्छा हेडशॉट तांडव को दे दिया है और उनको फिनिश करने की कोशिश कर रहे हैं। रीपर यहाँ पे आगे बढ़े जा रहे हैं। तो गाइस यहाँ पे रीपर आ चुके हैं। रीपर यहाँ पे बहुत ही नजदीक में है। AK का स्प्रे दिए जा रहे हैं, M4 का स्प्रे मारने की कोशिश। रीपर को यहाँ पे दोनों पिक ऑफ कर लेंगे। तीन बंदे एक साथ में रीपर को पिक ऑफ कर रहे हैं। रजत यहाँ पे है, रजत के ऊपर ADS, मगर रजत को यहाँ पे नॉक कर दिया है। अभी यहाँ पे बहुत ही बड़े प्रॉब्लम में आ चुके हैं टीम नंबर 7, टीम 7D। पहला नॉक इनको पड़ गया भारी, और यहाँ पे टीम 7 डायरेक्शन सैंडविच हो चुकी है फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे टीम 7 डायरेक्शन के रजत मार ही देंगे, मर जाएंगे उनके पास से। और यहाँ पे UNVK AK एंड तरुण को हम लोग देख रहे हैं। तरुण यहाँ पे आगे लेट चुके हैं। तरुण लेट के यहाँ पे नेट मारने की कोशिश कर रहे हैं। यूर फादर ने हैवॉक ड्रैगन को यहाँ पे पिकअप कर लिया है। यूर फादर की फाइट कहीं और ही चली जा रही है गाइस। चलिए देखते हैं यहाँ पे यूर फादर कहाँ पे है फिलहाल के लिए। तो हम लोग यूर फादर को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, पर यहाँ पे सब फाइट नहीं तो फिर मिस हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। और ये UNVK AK को यहाँ पे पिक ऑफ करने की पूरी कोशिश की जा रही है। AK यहाँ पे पिक ऑफ तो नहीं हो पाए। ड्रैगन ओपी को खत्म कर दिया है। हैवॉक के फ्रैंक ओपी को गाड़ी से नॉक कर दिया है। ऑनिक्स बिट को यहाँ पे खत्म कर दिया है। तो ये चल रही है फाइट। चोको के बंदे भी यहाँ पे फाइट में आ चुके हैं। AES के बंदों को यहाँ पे मारने की पूरी कोशिश की जा रही है। चोको के बंदों को हम लोग देख लेते हैं गाइस। टीम नंबर 14 के बंदे यहाँ पे प्रॉब्लम में आ सकते हैं। UP15 यहाँ पे धीरे धीरे आगे बढ़ने के ऊपर आ चुकी है। साइरस यहाँ पे मर चुके हैं। फाइट यहाँ पे आ रहे हैं। ऑनिक्स के बंदे और टीम 16 के बीच में चल रहा है फाइट। काजुतो एंड बॉब इज AP फाइट यहाँ पे। ऑनिक्स के बंदों को मारने की कोशिश। स्कूबी के ऊपर पूरा दे दिया स्प्रे। डाकू ने यहाँ पे एक और बंदों को पिकअप कर लिया है। पूरा
स्प्रे दिए जा रहा है डाकू ने, यहाँ पे ईएस के बंदों खत्म कर दिया। 7 डी के तरुण वाइट यहाँ पे हो चुके हैं नॉक, इनका एक बंदा अकेला तांडव अभी कुछ कर पाएगा यहाँ पे फिलहाल के लिए। तो इनके ऊपर फायर चले जा रहे हैं हर जगह से, यूएनवी के डॉज यहाँ पे आगे बढ़ गए हैं। चढ़ने की पूरी कोशिश की जा रही है, तरुण वाटी को वापस नॉक कर दिया है यूएनवी के एके ने, बंदे चढ़ने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। चलिए देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या होने वाला है। ये जा रहे हैं स्मोक्स नेट, हर जगह से स्मोक्स और नेट जा रहे हैं। तांडव ओपी यहाँ पे हो चुके हैं नॉक, तांडव ओपी को वापस से नॉक कर दिया है यहाँ पे, बट इस बार ये बाजू से नॉक हुए, टीडी के बंदों ने इनको नॉक कर दिया। पर इन्होंने बहुत ही अच्छा पोजीशन होल्ड करके बैठ गए हैं। ये पीछे से यूपी 50 के बंदों ने यहाँ पे यूएनवी के बंदों के ऊपर कर लिया है फायर, और यहाँ पे मे भी यूएनवी के बंदे खत्म हो जाएंगे। 70 के बंदों के पास में एक अच्छा सा खबर था इसके लिए, वो मे भी बच जाएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। और जी हाँ, 70 के बंदों ने यहाँ पे अपनी फाइट को जीतना ही अच्छा समझा है। तांडव यहाँ पे ऊपर से नीचे जंप कर लिया है, तांडव ने होल्ड करे जा रहे हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे तांडव का क्या सीन है, तांडव क्या करने वाले है। चोको के स्काईबॉट जो है वो हो चुके हैं नॉक यहाँ पे नजदीक में आके, स्काईबॉट लेट गए हैं, नॉक नहीं हुए अभी तक, बच गए हैं, बचे हैं। ऑनिक्स यहाँ पे है, स्काईबॉट को बाजू से प्रॉब्लम हो सकती है अगर इनको देख लिया तो। वही पे टीम 25 भी नजदीक में आ रही है, स्काईबॉट को देख रहे, स्काईबॉट ने एक को नॉक कर दिया है। ये स्काईबॉट के ऊपर शायद से फायर आने वाला है, डब्ल्यू टी के बंदे थोड़े से दूर है। चोको के केओस यहाँ पे नॉक हो चुके हैं, केओस यहाँ पे खत्म हो जाएंगे हमें लग रहा है। बहुत ही गंदा सिचुएशन चल रहा है टीम 25 के। नूब सेंपाई अभी अकेले 1v1 लेंगे चोको के स्काईबॉट के साथ में, मार के खत्म कर दिया है यहाँ पे। आगे भी बंदे पीछे भी बंदे, क्या करने वाले हैं नूब के सेंपाई, और ये खत्म कर दिया है केओस को। सेनपाई के ऊपर अंधा फायर करके, फायर करने की कोशिश की जा रही है, सेनपाई यहाँ पे टीपी ले रहे हैं, सेनपाई को यहाँ पे पीछे से खत्म कर दिया है। स्काईबॉट को इतना गुस्सा आया था कि इनको मारना था, पर इनका बदला कोई और ले लिया है, ऑनिक्स के गोल्ड ने यहाँ पे बदला ले लिया। चलिए देखते हैं गाइस यहाँ पे फिलहाल के लिए क्या होने वाला है। फिलहाल के लिए तो मेन पोजिशन जो है वो है 70 के बंदों के पास में, बंदे यहाँ पे मारा जा रहे हैं, मॉन्स्टर बॉय जो है एक के पीछे एक मारने की कोशिश की जा रही है। स्लॉट टू बताओ ना, स्लॉट नंबर टू यहाँ पे फिलहाल के लिए तो खत्म हो चुके मेरे भाई। अभी यहाँ पे एक ही पीछे एक बंदों को पिक ऑफ किए जा रहे हैं, यूपी 50 के बंदे जो है केएसआर यहाँ पे थोड़ा सा तकलीफ में आ सकते हैं। यूडीए के बंदे, युवा फादर का भाई स्नाइपिंग बहुत ही ओपी है, कार 98 के जो शॉट्स मारते हैं बहुत ही अच्छे मारते। चले देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। फिलहाल के लिए युवा फादर यहाँ पे स्मोक मार के पहले जोन में जाने की कोशिश करेंगे। टीम 24 के जो एक बंदे हैं इन्होंने सिक्योर कर लिया है एरिया, आगे जाके एरिया सिक्योर करके फिर अभी इनको भाई सपोर्ट के लिए आगे बढ़ेंगे युवा फादर एंड यूडीए के बंदे। और गाइस जैसे कि हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे मारने की पूरी कोशिश की जा रही है बाय टीम 24। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। यूपी 50 के केएसआर टीम नंबर 7 जो है वो यहाँ पे युवा फादर और यूडीए के शेन को यहाँ से पिकअप कर लिया टीम नंबर 19 ने। टीम नंबर 19 यहाँ पे अनस्टॉपेबल हो चुकी है, टीम नंबर 19 यहाँ पे एक पीछे एक मारी जा रही है। ई एल एक्स के बंदे कैनबीस और सब लोग यहाँ पे पहले के ऊपर आ चुके हैं, वहीं पे फाइट्स बहुत ही गंदे हो रहे हैं। जीजी की टीम अभी तक बाकी है, जीजी के डाकू यहाँ पे बंदों को नॉक करके फिनिश करने की कोशिश कर रहे हैं। डाकू के ऊपर आ रहा है फायर, डाकू ने बहुत ही अच्छा कंपाउंड होल्ड कर लिया है, और ये नेड डाकू के हाथ में आ चुका है। फ्लैश यहाँ पे टैप टैप मारा जा रहे हैं, स्पाइक यहाँ पे नॉक हो चुके हैं, स्पाइक को यहाँ पे ड्रेस मिलने वाला है, और पीछे से यहाँ पे फायर आ चुका है डाकू के ऊपर। ये बहुत ही अच्छा नेड गया है, फ्लैश ने यहाँ पे टीडीएनए के किलर को यहाँ पे नॉक कर दिया है। चोको स्काईबॉट ने 70 को नॉक कर दिया है। जीजी के बंदे यहाँ पे शायद से जीतने वाले हैं हमें लग रहा है गाइस, थोड़े से यहाँ पे डिस्कम्फर्ट में है जीजी के बंदे, पर देख लेते हैं गाइस क्या होने वाला है फिलहाल के लिए। तो नेड देखिए पीछे एक जा रहे हैं टीडी टीम नंबर 8 के ऊपर, फ्लैश यहाँ पे नेड मारे जा रहे हैं, डाकू वहीं पे है, स्पाइक यहाँ पे रेव हो चुके हैं, जी नहीं स्पाइक यहाँ पे खत्म हो चुके हैं। जोन में जाना है इनको अभी,
जोन में जाना है। जी हाँ, अभी इनका जोन कटा दिया गया है बाय TDNA के किलर और इनके दोस्त। ये लोग भी जोन में जाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, पर यहीं पे आ रहे डाकू। डाकू को यहाँ पे नॉक कर दिया, फ्लैश को नॉक कर दिया फायर में। डाकू को यहाँ पे खत्म कर दिया, जीजी के बंदे यहाँ पे खत्म हो जाते हैं। किलर यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं, जोन में जा रहे हैं। चोको यहाँ पे है एने के, ELX के मिनी को हम लोग देख रहे हैं। चोको यहाँ पे फायर करने जा रहा है ELX के बंदों के ऊपर, बहुत ही गलत पोजीशन पकड़ लिया है। पॉडी को यहाँ पे ले लिया है, पॉडी को पिकअप कर दिया है। कैनबीज यहाँ पे नॉक हो चुके हैं शायद से, हमें लग रहा है गाइस यहाँ पे, हमें लग रहा है कि कैनबीज नॉक हो चुके। जी नहीं, कैनबीज बाकी है अकेले। चोको के ऊपर यहाँ पे आ रहा है 762 का फायर। चोको यहाँ पे हो चुके हैं नॉक। चोको ने यहाँ पे एक बंदे को फिनिश कर दिया है। पॉडी यहाँ पे हो चुके हैं फिनिश। किलर को यहाँ पे फिनिश करते हुए कैनबीज ELX की टीम यहाँ पे आगे बढ़ती है। यूडीए के मॉन्स्टर बॉय यहाँ पे WC के साथ में फाइट ले रहे हैं। WC के पैंथर BTF जो है उनके साथ, FTW के WC के साइको FTW जो है इनके साथ में फाइट लिए जा रहे हैं। और यहाँ पे मॉन्स्टर बॉय हेल्थ रेफ करेंगे। शेन यहाँ पे है नजदीक में, वहीं पे साइको FTW यहाँ पे अपने बंदे को रेफ करेंगे। नहीं, शायद ये फाइट होने वाला है। जी हाँ, जिगल का फाइट, और कौन जीतने वाला है? ये जीत गए टीम नंबर 7 के बंदे। टीम नंबर 7 के बंदे यहाँ पे जीत चुके हैं और इनके पास में हाई ग्राउंड नहीं है, तो मे भी यहाँ पे टीम 17 के पास में हाई ग्राउंड है, तो शायद से जीत जाएगी टीम नंबर 17। यहाँ पे धीरे धीरे टीम 17 आगे बढ़े जा रही है, जीत के नजदीक में जा रही है। टीम के किल्स हो चुके हैं 8। टीम नंबर 17 यहाँ पे, वही पे दोनों के बीच में हो रहा है फाइट। UDA एंड ELX के बंदों के बीच में हो रहा है फाइट। चलिए देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या होने वाला है। क्या यहाँ पे टीम नंबर 17 आराम से थर्ड पार्टी करने के लिए आगे बढ़ने वाली है? टीम नंबर 17 यहाँ पे स्मोक का कवर दे रही है। स्कूबी जो है वो, इन्होंने एक बंदे को खत्म कर दिया। अभी 2v3 का फाइट है, एक बंदे को नॉक कर दिया है स्कूबी ने, दूसरे को नॉक करने के ऊपर आ चुके हैं। दूसरे को नॉक कर दिया है, हेल्थ बहुत ही लो इनका। एक बंदा आगे बढ़ रहा है, कैनाबिस को नॉक करने की कोशिश कर रहा है। कैनाबिस यहाँ पे अकेले है, मॉली डालेंगे कैनाबिस के ऊपर। चले देखते हैं यहाँ पे कैनाबिस क्या करते हैं गाइस। कैनाबिस को यहाँ पे बहुत ही गलत सीन हो रहा है। कैनाबिस के पास में मॉली तो नहीं पड़ा है, पर यहाँ पे कैनाबिस स्मोक के कवर मारे जा रहे हैं। सिर्फ एक ही छोटा सा कवर है इनके पास में, जो कि है ड्रॉप का कवर। स्मोक्स मारा, कैनाबिस ने यहाँ पे देख लिया 762 का कवर लेके मारने की कोशिश, मार दिया है। हेल्थ बहुत ही लो है, स्कूबी यहाँ पे नजदीक में जंप मार के मारने की कोशिश कर रहे हैं। कैनाबिस को पीछे से मारने की कोशिश, कैनाबिस यहाँ पे स्मोक में मार रहे हैं और कैनाबिस का हेल्थ लो था, इसके लिए कैनाबिस ही यहाँ पे मर जाते हैं। कैनाबिस ने बहुत अच्छा दिमाग चला लिया था गाइस, पर यहाँ पे ELX के बंदे आते हैं सेकेंड पोजिशन पे, रनर अप पे। ऑनिक्स के बंदे जो है यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, वहीं पे ऑनिक्स के जो स्कूबी है लेके जाते हैं यहाँ पे बेस्ट फ्रैगर 5 किल के साथ में। हमें नहीं लग रहा है कि और किसी ने 5 किल के ऊपर किए हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे किसी ने और 5 किल्स के ऊपर किए हैं क्या। जी नहीं गाइज, यहाँ पे 5 किल्स किसी ने नहीं किए। तो ऑनिक्स के स्कूबी जो है वो लेके गए हैं यहाँ पे बेस्ट फ्रैगर का अवार्ड। अवार्ड आई मीन, चलो फिलहाल के लिए तो पढ़ लेते हैं कमेंट्स। तो कमेंट में स्लॉट टू बताओ ना वंच मेरे भाई। यार मैंने देखा नहीं यार, चैट फिलहाल के लिए पढ़ा नहीं। स्लॉट टू वही टाइम पे खत्म हो गया था यार। अकेले अकेले मजा ले रहे हो कस्टम्स का ब्रो? अरे ब्रो यार क्या ही करे भाई, अकेले मजा लेना भाई क्या है? आपको तो पता है अकेले जब मजा लेते तो भाई क्या ही होता है ओपी। और क्या बताए, तो यहाँ पे फिलहाल के लिए एक और होने वाला है कस्टम। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। शेयर कर दिया अपना यहाँ के लिए, तो वंच भैया ने लिंक मांगा है, तो वंच भाई को लिंक भेज देते हैं। और है, तो हमारा लिंक पहुंच गया है यहाँ पे। चलिए देखते हैं यहाँ पे 11 बजे का भी टूर्नामेंट है कि नहीं कस्टम, आई मीन 12 o'clock का। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं ब्रोकोड के बंदे जो है वो यहाँ पे आराम से बैठ गए हैं। ब्रोकोड के बंदे अभी तक यहीं पे है, इसका मतलब है कि यहाँ पे ब्रोकोड का एक और स्क्रीम होने वाला है शायद से। चलिए देखते हैं क्या होने वाला है। तो
लोगों के बग तो ऑलरेडी ऑनलाइन आ चुके हैं। छह बंदे यहाँ पे फिलहाल के लिए स्लॉट में बैठ चुके हैं। That's all you got, write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got, could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no I'm never gonna stop, yeah. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got, write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got, could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got. I'm never gonna stop, yeah. I know that I'm a little OCD. The people close to me already know that's me. That's how it's supposed to be, cause nobody's perfect. Need something to work towards, that's worth it. You need something that's worth more, you deserve it. Find a thing that you love, then preserve it. If you're heading down the wrong path. अभी कस्टम्स खेलोगे या क्लासिक? यश मेरे भाई अभी एक और कस्टम्स है तो कस्टम्स काश करेंगे। क्लासिक कल खेलते हैं यार आराम से। बूम बाम क्या बोलते हो? आज तुम्हारी टीम नहीं आई क्या ब्रो कोर्ट में? या आई थी? Give it all you got and never back down. No, I'm never gonna stop. Yeah. One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost. Yeah. One shot, that's all you got. Write your own story. You control the plot. Yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot. Yeah. One shot, give it all you got and never back down. No, I'm never gonna stop. Yeah. Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strum that guitar every day. Found the passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity dependent on being artistic. Now you wanna strip that away, so you feel okay? Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake. But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. You got to lose, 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 got to lose. I won't give up, I won't back down, until the lines exist, I need the deep ground. I won't give up, I won't back down, cause nobody's stopping me except for me now. And
let's be honest, life's a competition. So if I'm going to play, then I'm going to play to win it. I refuse to sit and rot at a desk all day unless I have a passion I'm working towards, okay? I'd rather be dead on the outside than inside. A bullet to the head than 25 to life in a cubicle alone, just trying to get by. Building someone else's dream instead of building mine. If you're hearing me, this is meant to inspire. If you have a dream or if you have desires, a girl in your life that's making you feel that fire. Go fight for her, man. Go die for her, man. Cause you only have one life, one chance to do it. One chance to prove it to yourself, so don't lose it. You got this, fam, just keep pushing on through it. One day you'll look back so glad you pursued it. Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. You're what you got to lose. Just keep pushing through. Cause what you got to lose. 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 I won't give up, I won't back down. Till I'm 9-6 years, I need the deep ground. I won't give up, I won't back down. Nobody's stopping me except for me now. I won't give up, I won't back down. Till I'm 9-6 years, I need the deep ground. I won't give up, I won't back down. Nobody's stopping me except for me now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about, there is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick-tocking now, the clock's talking down. And all I hear is haters try so hard to talk me down. But they can't stop the sound, already on the ground. Everything is growing faster than I can count. You ain't gonna stop me now, because I got this now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about, there is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick-tocking now, the clock's talking down. And all I hear is haters try so hard to talk me down. But they can't stop the sound, already on the ground. Everything is growing faster than I can count. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it.
Yeah, maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the songs, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable. I want the real stuff, everybody listen up. Cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever want to be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't want to be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, orbit when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. JB Gaming YT बोल रहे हेलो हेलो JB Gaming YT, क्या हालचाल है मेरे भाई. Now I remember everything and how careless we could be and how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way.
We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. आतिफ खान मेरे भाई, क्या हाल चाल है? और एक गाइस, तो भूलने का टाइम हमें आ चुका है। जैसे कि हम लोग वेट कर रहे थे बंदों का आने का, तो बंदे यहाँ पे आ रहे हैं फिलहाल के लिए। यहाँ पे जैसे कि हम देख रहे हैं टीम 24 जो है यूडीए की टीम है, साथ ही साथ में टीम 25 जो है वो एमएनपी गॉडफादर एंड हॉटी जीजी की टीम वापस आ चुकी है टीम 23।
ऑनिक्स की टीम यहाँ पे बैठ चुकी है, यू एन वी ए एस टी एम एफ फोर सेवन डायरेक्शन। हैवॉक की टीम आ चुकी है, डब्ल्यू सी गोवा की टीम आ गई है, यहाँ पे एम आर की टीम आ चुकी है, हेड की टीम भी यहाँ पे आ चुकी है, और वी ट्राइड की एक और टीम यहाँ पे आ चुकी है। देखिए यहाँ पे क्या होने वाला है गाइस, क्या यहाँ पे बम होने वाला है। बिग फैन भाई, अरे मेरे भाई, थैंक यू सो मच फॉर दैट, थैंक यू सो मच। Six subs for 700. अरे मेरे भाई, yes यार, six subs for 700. Hello Zeus, hello Mr. Saturn Zeus, क्या हालचाल? स्टार्ट कर दिया है मैच को, स्टार्ट कर दिया गया है। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाले है, क्या होने वाला है। और राइट, तो गाइज ये वाला मैप जो है वो होने वाला है अपना नॉर्मल वाला मैप, जो कि है इरेंगल। इरेंगल का मैप ले लिया है, यहाँ पे बंदों को हम लोग देख रहे हैं, टीम नंबर वन के बंदे यहाँ पे आराम से मजे ले रहे हैं, जीजी के बंदे यहाँ पे है गाइज। यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख सकते हैं 90 की लॉबी आ चुकी है, और ये है 90 की लॉबी भाई। लॉबी देखो भाई, लॉबी देखो भाई, लॉबी इसको बोलते हैं लॉबी, बूम बाम वाली देखो इसको। ब्रोकोड के बंदे भी यहाँ पे खेल रहे हैं, ज्यूस ओपी, अरे मेरे भाई थैंक यू सो मच। क्राइसलर अनरांडिस, ऑलराइट, तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं गाइस यहाँ पे अभी तक है 68 सेकंड्स, और हम लोग फिलहाल के लिए देख लेते हैं मैप के ऊपर। मैप के ऊपर ये है कि आप लोगों को तो पता है इरेंगल का मैप है अप्रोक्सीमेटली भाई, बहुत ही बड़ा मैप रहता है यहाँ पे, पर जोन श्रिंक यहाँ पे ज़्यादा रख दिया है, 1.2x का जोन श्रिंक रख दिया है, ताकि मैप जो है वो चाहे बड़ा हो जाए पर मैच एकदम से फुल बूम बाम वाली मैच हो जाए, अग्रेसिव मैच हो जाए। और फिलहाल के लिए अगर फ्लाइट पाथ आ गया नॉर्थ वेस्ट की तरफ, नॉर्थ वेस्ट की तरफ अगर फ्लाइट पता आया तो जार्की, जॉर्ज पुल, फिनिक्स फार्म एंड नो रेपनॉय फ्लाइट पाथ के अंडर आ जाएंगे, और नॉर्थ ईस्ट की तरफ आएगा तो कामेक्षी, यस नया स्कूल पोचिंग की एंड प्रीमोस। चलिए देखते हैं गाइस फ्लाइट पाथ कहाँ पे बनता है, या शायद से फ्लाइट पाथ बन जाए नॉर्थ की तरफ, पता नहीं गाइस। राजस्थान डाइस बोल रहे हैं यहाँ पे, बिग फैन भाई, ईएक्सी की टीम है कहाँ पे भाई, ईएक्सी की टीम है कहाँ पे राजस्थान डाइस। और ये 0 सेकंड्स में मैच होने वाला है, चालू हो चुका है मैच, और फ्लाइट पाथ यहाँ पे बन चुका है नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन में, जैसे कि हम लोग देख रहे हैं प्रिजन रोजॉक स्कूल एंड जॉर्ज पुल यहाँ पे बन चुके हैं मेन हॉट ड्रॉप्स। ईस्ट की तरफ बन चुका है फ्लाइट पाथ, फ्लाइट जा रहा है, हम लोग देख रहे हैं टीम नंबर वन को जो कि है कॉली स्नो डब्ल्यू टी वात्री एंड कोचिंग जो, जो कि है वी ट्राइड की टीम की एक लाइनअप
और चलिए देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या होने वाला है। बंदों ने उतरना चालू कर दिया। टीम 24 जो है यूडीए की टीम यहाँ पे उतर चुकी है मिल्टा पावर में। यूडीए पहले मिल्टा पावर में उतरने की कोशिश कर रहे हैं शायद से, हमें लग रहा है, या यूडीए आगे बढ़ रही है पता नहीं, हमें बाद में ही मालूम पड़ेगा गाइस एग्जैक्टली क्या है क्या नहीं है। टीम नंबर वन ने यहाँ पे जंप कर लिया है, एक के पीछे एक बंदे जंप किए जा रहे हैं जैसे कि हम लोग देख रहे हैं रोजॉक में। यहाँ पे शायद से दो टीम्स हो सकते हैं। जी हाँ यहाँ पे दो टीम्स उतर चुके हैं। क्या ये लोग रोजॉक में ही उतरेंगे? स्कूल की तरफ एंड अपार्टमेंट की तरफ भी टीम भागे जा रही है, पहले पोजिशन लेने की कोशिश की जा रही है। यस नया में तीन टीम उतर चुकी है। और जॉर्जो पुल में मचने वाला है यहाँ पे आतंक। अपार्ट्स की तरफ यहाँ पे बंदे उतरने की कोशिश, टीम 25 ने यहाँ से रिटेलिएट कर दिया है, थोड़े से भाग गए हैं। फिलहाल के लिए तो यहाँ पे टी नंबर 10 के बंदे जो है वो उतर चुके हैं पोसिंकी में। और जॉर्ज पुल के कंटेनर्स के ऊपर गाइस यहाँ पे उतर चुके हैं 70 के तरुण वाइटी, साथ ही साथ में इनके दोस्त लोग तरुण वाइटी को मिल चुके हैं 1684। और तरुण वाइटी यहाँ पे धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। 1684 और टेडी बेयर का मास्क लेते हुए तरुण वाइटी के पास में हेलमेट तो नहीं है, बाइजनिंग के हाथ में मिल चुकी है 5 बैंडेड लेके, और ये मिल गया है लेवल 1 का वेस्ट और आगे बढ़े जा रहे हैं। EXT डिसबैंड था लिया ये भाई, मारू भाई भाई कर्मा जिंदर में गया मैं सुना। तरुण वाइटी को यहाँ पे मिल चुका है M4। बंदों ने पिकऑफ करना चालू कर दिया है, हेड की टीम को यहाँ पे पिकऑफ किया गया है। हेड की टीम है कहाँ पे, चलिए देखते हैं इनको ढूंढ लेते हैं। और आई तो हेड के बंदे यहाँ पे है, हेड के बंदों को हम लोग देख रहे हैं फिलहाल के लिए। तो टीम 24247 के नोवा ने कॉली को यहाँ पे खत्म कर दिया है। वातरे और यहाँ पे कॉली की पूरी टीम खत्म होती हुई यस नया में। पूरी की पूरी टीम यहाँ पे खत्म होती हुई। कोचिंग हुआ यहाँ पे है पर इनको भी खत्म कर दिया जाएगा यस नया में। ये हो जाती है फाइट डेड। सेवरनी में चले गए, सेवरनी में यहाँ पे हो रहा है फाइट, शायद से डाकू यहाँ पे है। डाकू का हम लोग देख लेते हैं, डाकू यहाँ पे लेट चुके हैं, डाकू के नज़दीक में है टीम नंबर 21 के बंदे। डाकू ने हॉकलीज यहाँ पे आज खेल रहे हैं फिलहाल के लिए। तो स्पाइक एंड ओ लूसीफर नहीं खेल रहे, ओके टीम चोको वर्सेस टीम गुड जी जी जो कि है ग्रिटी गैंग। चोको के स्काई बॉट ने यहाँ पे डाकू को कर दिया है नॉक। डाकू यहाँ पे तकलीफ में आ सकते हैं। चोको जाट ने डाकू को कर दिया है खत्म। भाई बंदे वेट नहीं कर रहे कि पीछे एक पिक ऑफ किए जा रहे हैं, जैसे कि इन लोगों को मालूम पड़ गया है यहाँ पे जीजी की टीम उतर चुकी है। चोको के बंदों ने यहाँ पे इनका जो स्पॉट है सेवरनी का वो लेने का सोच ही लिया है। एक बार स्थान ली तो भाई चोको के बंदे वेट नहीं करते हैं। केओस यहाँ पे थोड़े से आगे बढ़ रहे हैं, केओस थोड़े से एग्रेसिव है यहाँ पे, एग्रेसिव गेम प्ले दिखाते हैं चोको के। चलिए देखते हैं फिलहाल क्या होता है यहाँ पे, क्या केओस अपना वही वाला गेम प्ले दिखाएंगे या थोड़े से पैसिवली खेल के यहाँ पे अपने बंदों के लिए किल पिक ऑफ किए जाएंगे। M24 केओस को मिल चुकी है, हेलमेट अभी तक नहीं मिला है। केओस ने M24 को यहाँ पे केओस स्कोप लगा रहे हैं वहीं पे। मिस्टर डिविथ ओपी MR के डिविथ ओपी यहाँ पे ले जा रहे हैं बंदों को, MR के बंदे यहाँ पे फिलहाल के लिए। कहाँ पे हमें ढूंढना पड़ेगा, पर तब तक के लिए गाइस आप लोग मजा करो। MR के बंदे हैं साउथ सिटी में, वही है क्या? जी नहीं, ये तो मिस्टर इंडिया है। और है तो MR के बंदे हैं यहाँ पे अपार्टमेंट्स में। MR के बंदों ने यहाँ पे एक बंदे को तो खत्म ही कर दिया, अभी कुछ नहीं कर सकते हम लोग फिलहाल के लिए। यहाँ पे कंटेनर्स के पास में थोड़ी सी भसड़ मच गई है हमें लग रहा है यहाँ पे है। MR के बंदे यहाँ पे पिक ऑफ कर रहे हैं एक के पीछे एक बंदों को। टीम नंबर 18 भाई ये कहाँ पे पिक ऑफ कर रहे हैं, इतने दूर से टपाटप दे रहे हो क्या? और ये सेंपाई को एक और दे दिया है दिवित ओपी यहाँ पे बूम बाम करते हुए। नेक्सस यहाँ पे आगे बढ़े जा रहे हैं। फ्रॉस्टिक यहाँ पे 787 यहाँ पे बंदों को मारने की कोशिश कर रहे हैं। बंदे यहाँ पे नॉक पड़े हैं टीम नंबर 25 के।
और ये इनिंग को भी नॉक कर दिया गॉडफादर। यहाँ पे गॉडफादर अभी हील अप करेंगे, हेल्प मारेंगे, आराम से हेल्प मार के यहाँ पे जाएंगे। फ्लिप गॉड थोड़े से पीछे है, फ्लिप गॉड गाड़ी लेके आ रहे हैं यहाँ पे। नूब सेंपाई को यहाँ पे रेव दिया जाएगा। मिया तो वीएस के क्लैन में देते। अरे वीएस के कौन सी है ब्रो? अच्छा वसे के, ओके ओके वीएस के भाई, बूम बाम आ जाओ आ जाओ आ जाओ फिर वैसे क्लैन बनाने के लिए। और वहीं पे यहाँ पे फ्लिप गॉड को कर दिया है नॉक डिविजोपी ने। गॉडफादर यहाँ पे है, सेंपाई को रैप कर दिया गया है, मारने की पूरी कोशिश की जा रही है। फ्रॉस्टिक यहाँ पे है, गॉडफादर कुछ ना कुछ कोई ना कोई एंगल ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। गाइस ये फाइट होने वाली है घमासान, चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। बंदे यहाँ पे आगे बढ़े जा रहे हैं, नेक्सस अंदर घुस गए हैं ऑलरेडी। गॉडफादर यहाँ पे छत के ऊपर चढ़ चुके हैं, पीछे से कवर देने के लिए डीवी तो भी बहुत दिमाग चला रहे हैं, बहुत अच्छे से खेल रहे हैं, पीछे से कवर देने की कोशिश पूरी कर रहे हैं। यहाँ पे गॉडफादर नीचे उतर चुके हैं, एक ही पीछे एक देख रहे हैं, टीपी भी ले रहे हैं। स्टेयरकेस के ऊपर अगर कोई बंदा आया तो उनको पेलने की पूरी कोशिश की जाएगी। गॉडफादर यहाँ पे सुमड़ी में टीपी भी लेते हुए, वहीं पे नोवा अनिरुद्ध ने यहाँ पे F4 के क्रोन हॉर्स को नॉक कर दिया है, एजरियल को खत्म कर दिया। टॉक्सिक नूब यहाँ पे गए हितेश ने, और एजरियल यहाँ पे खत्म होते हुए हितेश को खत्म कर दिया F4 के नोवा अनिरुद्ध ने। नेक्सस को यहाँ पे देख लिया गॉडफादर ने, गॉडफादर यहाँ पे एक भी स्टेप्स नहीं देते हुए आराम से देख रहे हैं बंदों को, यहाँ पे स्पॉट करने की पूरी कोशिश की जा रही है। तो गाइज यहाँ पे चल रहा है ये टीपीपी का खेल, नेड को यहाँ पे ले लिया है, नेड मारेंगे और जैसे ही पिक करेंगे सेंपाई, सेंपाई को यहाँ पे कर दिया है नॉक, और सेंपाई ने दोनों को नॉक कर दिया है। यहाँ पे सेंपाई का बहुत ही अच्छा नेड और इनको खत्म कर दिया है। ओ भाई बहुत ही ओपी दिमाग लगा लिया है नेक्सस, यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं, उसी मारने की पूरी कोशिश की जा रही है पर नहीं, नेक्सस ने साथ में अपने साथी को बचा लिया है एंड में। यहाँ पे फ्रॉस्टिक बच जाते हैं, चोको जट ने यहाँ पे फ्लैश को नॉक कर दिया है। यहाँ पे चल रही है जीजी वर्सेस चोको की फाइट, चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। अकेले यहाँ पे ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं बंदों को, वहीं पे जट एंड बग धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, जैसे बंदे को नॉक किया वहां पे आगे बढ़ रहे हैं। स्पाइक के ऊपर यहाँ पे बंदे आ चुके हैं, केओस यहाँ पे देख रहे हैं स्पाइक को। ओ यहाँ पे भाई सीकल से मारा जा रहा है, हेड के बंदों को सीकल से मारा जा रहा है। स्पाइक यहाँ पे नेट मारने की कोशिश, स्पाइक को यहाँ पे स्पॉट करके फिनिश कर दिया है, नॉक कर दिया है। स्काई बॉर्ड यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, चोको की टीम के पास में भी कोई चारा नहीं है, जट को यहाँ पे पेल दिया है भाई गंदे से। स्काई बॉर्ड ने यहाँ पे जीजी के बंदों को भाई पंच मार के खत्म कर दिया है। हकलीज यहाँ पे अकेले बाकी है अभी, फिलहाल के लिए तो गाइस यहाँ पे हकलीस बाकी है, हकलीस की फाइट होने वाली है शायद से। तब तक के लिए हम लोग जाके देखते हैं गाइस कहीं और फाइट हो रही है क्या, फिर वो थोड़ी इंटरेस्टिंग फाइट होगी तो उनको दिखा देते हैं। हकलीस ने यहाँ पे डाल दिया है स्मोक, बंदे यहाँ पे आगे बढ़े जा रहे हैं, हकलीस ने स्मोक डाल दिया है। टीपीपी में शायद स्विच करेंगे हकलीस, हकलीस के ऊपर शायद से नेड्स भी आ सकते हैं, चलिए देखते हैं गाइस ये कैसे होने वाला है। यहाँ पे नेड आ रहा है, ये अकिलेश के ऊपर नेड आ चुका है, अकिलेश जंप कर दिया है, अकिलेश को मारने की पूरी कोशिश की जा रही है और स्काईबॉट ने यहाँ पे अकिलेश को खत्म कर दिया है। खत्म हो चुकी है ये 7 की फाइट गाइस। हेट के एंड्रू जो है वो आराम से देखने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे हेट के एंड्रू के यहाँ पे प्लेयर्स आ चुके हैं, नेड को यहाँ पे कुक करने की कोशिश की जा रही है। एंड्रू ने यहाँ पे नेड को कुक कर लिया है, नेड को मारने की पूरी कोशिश, जी नहीं वापस फेंक कर दिया है नेड को, नेड पिक ऑफ कर लिया है, नेड से यहाँ पे बंदों को रोकने की कोशिश किए जा रहे हैं। एंड्रू रिशु को यहाँ पे पीछे से यहाँ पे एंड्रू के ऊपर फायर आ रहा है, एंड्रू अभी फंस चुके हैं यहाँ पे, स्मोक मार दिया है एंड्रू ने यहाँ पे नजदीक में, बंदे आगे बढ़ रहे हैं। ये दूसरा वाला स्मोक मॉली जा रहा है एंड्रू के ऊपर, यहाँ पे एंड्रू यहाँ पे जिगर मार के मारने की कोशिश, पैन से मारने की कोशिश की थी यहाँ पे। ओ भाई इसने कैसे मारा, रिशु ने यहाँ पे पेल दिया एंड्रू को, मिस्टर इंडिया यहाँ पे फैन से मारने की कोशिश कर रहे थे पर नहीं मार पाए। और ये पीछे से इन्हीं का बंदा इनके ऊपर टाइम पास फायर करते हुए
क्या ही बताया भाई, बंदे तो मजे ले रहे हैं वहीं पे। ओएफसी की टीम यहाँ पे नजदीक आ चुकी है, टीम टीडी के नजदीक में। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला। यूडीए के बंदों ने यहाँ पे, टीडी के बंदों ने यहाँ पे पिकअप करना चालू कर दिया है। टोको ने यहाँ पे एक बंदे को पिक ऑफ कर लिया, टीडी के यहाँ एक बंदा और पिक ऑफ हो चुका है। ट्रेड लिए जा रहे हैं यहाँ पे, दो बंदे पिक ऑफ हो चुके हैं। टीम नंबर 18 के यहाँ पे किलर आगे बढ़ रहे हैं, किलर आगे बढ़ के यहाँ पे रैप देने की कोशिश कर रहे हैं। किलर ने यहाँ पे बहुत ही गलत किया है, किलर को यहाँ पे पिक ऑफ कर दिया जाएगा। विकी ओपी ने बहुत अच्छा दिमाग चला लिया है, किलर ने जो जंप मारी वो जंप से किलर यहाँ पे स्पॉट हो चुके हैं। चोको यहाँ पे आराम से जा रहे हैं, देख लिया चोको को, और इनका बंदा शायद से रेव हो चुका है। जी हाँ, अभी दो बंदे यहाँ पे फाइट करेंगे, एक पिक ऑफ पर चोको के बंदों को, या चोको जो है उसको यहाँ पे स्पॉट करके खत्म कर दिया जाएगा। बहुत ही अच्छा दिमाग चला है यहाँ पे ओएफसी के बंदों ने, जो बंदा लो था वो पहले आगे बढ़ गया और उसको रेव दिया गया। टीम नंबर 18 का इजी बी इजी बाबा ओपी जो है उनको भी रेव दिया जाएगा। बंदे अभी रोटेशन मार रहे हैं धीरे धीरे, एक के पीछे एक रोटेशन मार के आगे बढ़ रहे हैं। टीम नंबर 24 को हम लोग देख रहे हैं, 24 के यहाँ पे यूडीए के बंदे यहाँ पे धीरे धीरे मैट्रिक्स के बंदों के पीछे हैं। फाइव सब्स रिमेनिंग टू हिट 700। जी हाँ मेरे भाई, हमें पता है पर हम फिलहाल के लिए कॉन्सेंट्रेट नहीं कर रहे उसके ऊपर, वो तो अपने आप हो जाते हैं। जैसे ही 700 हो जाएंगे गाइस हमें ज़रूर इन्फॉर्म करिएगा। हम नहीं देख रहे हैं अभी के लिए, तो हम नहीं देख रहे हैं सब्स के ऊपर, बट जी हाँ अगर आपको हो सकता है तो वहीं पे हम देख रहे हैं। टीम नंबर 5 जो है वो यहाँ पे स्कूल के कंपाउंड में आ चुकी है। टीम नंबर 5 वो टीम नंबर 3247 के नोवा जो है वो एक स्पॉट लेने की कोशिश कर रहे हैं। नेट जा रहा है नोवा के ऊपर, नोवा की हेल्थ लो हो चुकी है। नेक्सस यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं, नेक्सस आगे बढ़ चुके हैं यहाँ पे धीरे धीरे कोशिश, फ्री फायर देख के खिंचाने की कोशिश कर रहे हैं नोवा। और ये नोवा का बहुत ही अच्छा डैमेज देखिए, अंदर आने की कोशिश, डैमेज देखिए अंदर आने की कोशिश बहुत ही अच्छे। वही पे ट्यूफ खान आगे बढ़ रहे हैं यहाँ पे, और ये खत्म कर दिया है जंप मार के फ्रॉस्टिक 787 को यहाँ पे खत्म कर दिया। टीम 5 यहाँ पे डोमिनेंट होती हुई स्कूल के कंपाउंड में। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे टीम नंबर 17 भी है ब्रोकोड के बंदों के नजदीक में। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या इन लोग फाइट लेते हैं या नहीं लेने वाले हैं फाइट। ब्रोकोड के बंदे वैसे तो एग्रेसिव रहते हैं, हम लोग ने देख लिया है, पर ब्रोकोड के बंदे थोड़े से दूर है। जी नहीं, ब्रोकोड के सीध ने यहाँ पे फाइट लेना चालू कर दिया, स्कूबी के ऊपर फायर करने की कोशिश, क्रेटोस के ऊपर फायर कर रहे थे। स्कूबी उतर चुके हैं, स्कूबी ने अपना पोजिशन अभी यहाँ पे होल्ड कर लिया एक पत्थर के पीछे। वहीं पे नियोन को हम लोग देख रहे हैं, नियोन एक्शन को भी देख रहे हैं। सीड यहाँ पे टैप टैप दिए जा रहे हैं, टैप टैप बीटीसी भी दिए जा रहे हैं। इसका मतलब है ब्रोकोड के बंदे नॉर्मली डीपी के ऊपर रिलाय करते हैं थोड़ा सा दूर से अटैक करने के लिए। ऑलमोस्ट सबके पास में गाइस यहाँ पे डीपी है, जैसे कि आप लोग देखेंगे यहाँ पे मिनी यहाँ पे ट्रिप जोन गेमिंग के पास में है। ट्रिप जोन गेमिंग यहाँ पे इनकी हेल्थ थोड़ी सी नीचे हो गई थी, तो पहले रेव करेंगे हेल्थ को और बाद में आगे बढ़ेंगे। डीएमआर तो बंदे लेते ही जाते हैं, लेते ही है एट द एंड भाई। डीएमआर में जो टैप टैप से बहुत ही अच्छे हैं, थोड़े से बश फायर डीएमआर के अगर जाएंगे तो बहुत अच्छा होता है। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं यूडीए के बंदों ने भी यहाँ पे बंदों को नॉक करना चालू कर दिया है। वहीं पे ऑनिक्स के बंदे भी अभी रुकने नहीं वाले हैं, वो भी फाइट लेने के ऊपर आ चुके हैं, वो भी फाइट लेना चाहते हैं ब्रोकोड के बंदों के साथ में। ट्रिप जोन की हेल्थ वापस से लो हो चुकी है, स्कूबी की हेल्थ लो है, वो अभी हेल्थ को रेफ करेंगे। सब लोग हेल्थ को यहाँ पे हेल्थ किट यूज़ करेंगे, जितने भी ड्रिंक्स है, जितने भी यूजेबल्स है, जितने भी, और वही पे हम देख रहे हैं खान यहाँ पे, खान ने रिशु को यहाँ पे कर दिया है नॉक। एक और फाइट यहाँ पे चलती हुई, चोको के जाट ने यहाँ पे यूएनबी पपेट को खत्म कर दिया है। ये थोड़ी सी दूर वाली फाइट है, थोड़ी सी नजदीक वाली फाइट दिखाते हैं आप लोगों को। फिलहाल के लिए तो कोई नजदीक वाली फाइट नहीं हो रही है, फिलहाल के लिए बंदे थोड़े से दूर ही रह रहे हैं। एक बंदा अगर नॉक हो जाए तो नॉक होने के बाद ब्रोकोड के बंदे यहाँ पे आराम से
रश मारने के ऊपर आ जाएंगे। चलिए देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या होने वाला है। ओके तो ब्रोकर के बंदों ने यहाँ पे डीपी मारना चालू कर दिए है। वहीं पे टीम नंबर इनके नजदीक वाले टीम जो है वो यहां से निकल पड़ी है आगे के लिए। टीम 19 अभी तक वही जोन में है, वही पे है टीम 19। ब्रोकर के बंदों ने यहाँ से निकलना ही अच्छा समझा है। ब्रोकर के बंदे में भी थोड़े से दूर जाएंगे वहीं पे। यहाँ पे नोवा ड्रैग्स ने बंदों को पिकअप करना चालू कर दिया। नोवा की टीम भी बहुत अच्छे से खेल रही है। नोवा की टीम का हम लोग देख लेते हैं गाइस, नोवा की टीम एक्चुअली है कहाँ पे भाई? वेयर इज नोवा ड्रैग्स ब्रो? ओ ओके, तो यहाँ पे पिक ऑफ किया जा रहा है डब्ल्यू सी के बंदों को। डब्ल्यू सी के वाइड ओपी यहाँ पे है। एईएस के प्रिंस ने यहाँ पे मैट्रिक्स ई-स्पोर्ट्स को नॉक कर दिया है। टीम नंबर 6 के बंदे यहाँ पे आ रहे हैं। नेट जा रहा है यहाँ पे नोवा के बंदों के ऊपर। नोवा के ड्रैग्स यहाँ पे मॉले मार रहे हैं के पीछे एक अनिरुद्ध यहाँ पे है। अनिरुद्ध थोड़े से पीछे हो चुके हैं। एलएक्स कैनबिस ने यहाँ पे ऑनिक्स बीट को यहाँ पे नॉक कर दिया है। तो गाइस अभी ये फाइट चल रही है नोवा वर्सेस डब्ल्यूसी। चलिए देखते हैं यहाँ पे कौन आगे बढ़ने वाला है। डब्ल्यूसी में यहाँ पे यूपी 50 के केएसआर भी खेल रहे हैं। नोवा ड्रैग्स ने यहाँ पे थोड़ा सा फ्लैंक मारना चालू कर दिया है। जाट ने अनरियल पैरा बीटीसी को यहाँ पे कियोस ने यहाँ पे नॉक ऑफ करना चालू कर दिया है। बंदों को यहाँ पे नॉक किए जा रहे हैं, फिनिश किए जा रहे हैं। एईएस के बंदे यहाँ पे, केओस के बंदे यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं। चोको के बंदे धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। चोको के बंदों ने यहाँ पे खत्म कर दिया है। वहीं पे टीम नंबर 13 का अकेला बंदा यहाँ पे बाकी है, और ही ओजी यहाँ पे बाकी है, अकेला बंदा यहाँ पे बाकी है। और तो गाइस यहाँ पे एईएस के बंदों ने यहाँ पे खत्म कर दिया है। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। डब्ल्यूसी के बंदों की अभी तक फाइट चल रही है। डब्ल्यूसी के बंदे अभी तक फाइट लिए जा रहे हैं। टीम नंबर 6 ने यहाँ पे रिटेलिएट कर दिया है, पीछे भाग गए हैं टीम नंबर 6। और यूपी 50 ने दूर से यहाँ पे एक फ्लैंक बहुत ही अच्छा मार दिया है। अभी एक बंदे को और नॉक करेंगे और यूपी 50 के बंदे जो है टीम नंबर 7 के बंदे धीरे धीरे आगे बढ़ जाएंगे। भाई सुनो, आज तुम्हारा 700 करके ही रहूंगा। जब तक 700 ना हो तब तक स्ट्रीम बंद नहीं करना। कॉन्ग्रेचुलेशन 700 हो गए। अरे थैंक यू सो मच मेरे भाई ब्रोकोड स्पोर्ट्स, थैंक यू सो मच मॉड्स, थैंक यू सो मच यार। चैट पढ़े? जी हाँ मेरे भाई, चैट को पढ़ लिया है। यहाँ पे थोड़ा सा बिजी थे, चैट को पढ़ लिया है। पीछे से यहाँ पे हम लोग देखते। थैंक यू सो मच फॉर द 700 गाइस, 700 सब्सक्राइब, थैंक यू सो मच यार। और यहाँ पे यूपी 50 व्हीकल को यहाँ पे इनके ऊपर व्हीकल को डैमेज करे जा रहे हैं। टीम नंबर 6 के बंदे अभी यहाँ पे फंस चुके हैं। टीम 7 के जो यूपी 50 है इन्होंने फ्लैंक मार दिया है बहुत ही अच्छा। अभी यहाँ पे फाइट ले रहे थे टीम नंबर 6 के बंदे पर, यहाँ पे नोवा के बंदे अभी फंस चुके हैं। चलिए देखते हैं कैसे ये सिचुएशन से नोवा के बंदे निकल जाते हैं। ज्यू 700 सब्स डन, थैंक यू सो मच एवरीबडी यार, थैंक यू सो मच फॉर दैट। कॉन्ग्रेचुलेशन 702 सब्स ज्यूस, थैंक यू सो मच मिस्टर टाइटन ज्यूस, थैंक यू सो मच यार, थैंक यू सो मच एवरीबडी फॉर सपोर्टिंग, थैंक यू सो मच ब्रोकोड स्पोर्ट्स, थैंक यू सो मच एफटीडी के बंदे ऑल्ड्रिन कोलासो और एंड माय वाइफ एंड एवरीबडी जिन्होंने हमें सपोर्ट किया और जिन्होंने हमारे ऊपर भरोसा रखा, थैंक यू सो मच फॉर दैट। नोवा के ऊपर यहाँ पे फायर चल रही है। ईएलएक्स के बंदे यहाँ पे मारे जा रहे हैं। ईएलएक्स के बंदे भी भाई कोई कम नहीं है। ईएलएक्स के बंदे भी बोल रहे हैं कि भाई हम मारेंगे। बॉडी यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। यूडीए के बंदों ने फाइट लेना चालू कर दिया। यूडीए के बंदों को देख लेते हैं यहाँ पे, ये फाइट थोड़ी सी तगड़ी हो रही है हमें लग रहा है गाइस। यूडीए के बंदे पोचिंकी में फाइट ले रहे हैं और भाई यहाँ पे इनके बंदे नॉक हो जा रहे हैं टीम नंबर 5 के बंदे। टैप टैप दिए जा रहे हैं यूडीए के बंदे यहाँ पे, टीम नंबर 5 के बंदे यहाँ पे। पीछे से यहाँ पे हैवॉक के बंदे आ रहे हैं, फ्रैंकी ओपी हैवॉक के धीरे धीरे आगे बढ़े जा रहे हैं। और ये नेड आता हुआ इनके ऊपर हैवॉक के बंदों के ऊपर और शायद से नॉक हो जाएंगे। नॉक हो चुके हैं कलाई कालिया, कालिया यहाँ पे नॉक हो चुके, सॉरी कलाई नहीं गाइस, कालिया यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। बहुत ही अच्छा नेड आया था यहाँ पे टीम नंबर 9 के ऊपर। पोचिंकी में यहाँ पे फाइट चल रही है। ब्रोकोड के नियॉन ने यहाँ पे बंदों को पिकअप करना चालू कर दिया है। ब्रोकोड्स के बंदे भाई पीछे इतना दूर से भाई पिकअप कर दिया, ओ भाई ओपी। चोको के बंदे यहाँ पे मारे जा रहे हैं बंदों को।
कितना डिले है अप्रॉक्सीमेटली? 2 से 2.5 मिनट का डिले है। चोको के जाट के ऊपर चल रही है ये वाली फायर। जाट ने अपनी गाड़ी को लगा दिया है यहाँ पे नज़दीक में एक छोटे से यहाँ पे बुश के नज़दीक में। बुश नहीं बोलते उसको, क्या बोलते हैं भाई, पेंडा बोलते हैं हमारी भाषा में। आप लोग के भाषा में क्या बोलते हैं हमें ज़रूर बताना गाइज। यहाँ पे एक बैरियर के सामने लगा दिया है गाड़ी को, जाट को यहाँ पे पिक ऑफ कर दिया है AES M4 के माफिया ने। माफिया यहाँ पे वेट नहीं कर रहे, जाट के ऊपर आ रहा है स्मोक। जाट ने स्मोक डाल दिया है यहाँ पे और बंदे यहाँ पे नहीं वेट कर रहे हैं, एक के पीछे एक बंदे पिक ऑफ कर रहे हैं बंदों को, ट्रेड लिए जा रहे हैं बंदे यहाँ पे पिक ऑफ कर रहे हैं। OFC के बंदों ने यहाँ पे नोवा को यहाँ पे पेलना चालू कर दिया है। नोवा यहाँ पे बहुत ही दूर है, चोको के जाट को यहाँ पे खत्म कर दिया जाएगा। और ये गाइस चल रही है फाइट यहाँ पे बहुत तगड़ी वाली। केओस को हम लोग देख रहे हैं, केओस थोड़े से डिफेंसिव पोजीशन में आ चुके हैं फिलहाल के लिए। AES के प्रिंस यहाँ पे और इसके स्कूबी ने यहाँ पे बंदों को देख लिया और UDA के 7 एस्टर यहाँ पे नॉक हो जाते हैं बाय स्कूबी। अभी ये प्रॉब्लम में आ सकते हैं। यहाँ पे नेड को कुक कर लिया है, नेड को मारने की पूरी कोशिश की गई है, नेड मार दिया है यहाँ पे और ये बच गए है। एक और यहाँ पे ब्रोकोड के सीड यहाँ पे आगे बढ़े जा रहे हैं। ब्रोकोड के सीड के कंपाउंड के नीचे यहाँ पे आ चुकी है गाड़ी। सीड यहाँ पे वेट कर रहे हैं, टीम 20 भी यहीं पे है। सीड को यहाँ पे थोड़ा सा देखना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा। अरे ये क्या हो गया? ओ भाई, तो UP50 को यहाँ पे सीड नॉक कर दिया है। साइको को यहाँ पे नॉक करने की कोशिश की जा रही है, चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। तू भी यहीं पे है, XF टीडी के ऊपर फायर आ रहा है। सीड को बाजू से फायर आ चुका है, सीड को यहाँ पे नॉक कर दिया है OTD के बंदों ने। ब्रोकोड के बंदे यहाँ पे प्रॉब्लम में आ गए हैं। नियॉन यहाँ पे नीचे से भी फायर, इनको हर जगह से फायर आ रहा था। ब्रोकोड के बंदे बहुत ही प्रॉब्लम में और ये ब्रोकोड को यहाँ पे खत्म कर दिया है टीम नंबर 20 ने। टीम नंबर 7 यहाँ पे धीरे धीरे आगे बढ़ रही है। टीम नंबर 7 यहाँ पे अंदर घुस चुकी है, एक छोटा सा पाथ में पकड़ लिया है इन्होंने। बंदे यहाँ पे पिकअप कर रहे हैं UDA के बंदे। कार्टून यहाँ पे नजदीक में है, कार्टून यहाँ पे बंदों को पिकअप करने की पूरी कोशिश की जा रहे हैं। चलिए देखते हैं गाइस यहाँ पे क्या होने वाला है। क्या यहाँ पे बंदे मारने की कोशिश करेंगे, मार जाएंगे या यहाँ पे ट्रेट निकाल देंगे? वहीं पे क्रेटोस यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से खेल रहे हैं, DP के बहुत अच्छे स्प्रे दे रहे हैं। थ्री स्टोरी के ऊपर से क्रेटोस स्प्रे देने की कोशिश कर रहे हैं। स्कूबी की हेल्थ बहुत ही लो है। M4 और स्कूबी को यहाँ पे कर दिया है नॉक बाय UDA मुश्ता बॉय। भाई भाई डेंजर नाम रखते हैं भाई भाई बंदे नाम भाई डेंजर रखते हैं। हमको पहले नाम पढ़ने पड़ेंगे, पूरे बायार करने पड़ेंगे गाइस। फिलहाल के लिए तो हमारे ब्रोकोड्स के ये 5th या 6th कस्टम्स है, तो धीरे धीरे नाम्स को बायार हो जाएंगे। OFC के बंदों को यहाँ पे पिक ऑफ किया जा रहा है। यहाँ पे विकी OP ऑफलाइन चले गए लगता है हमें। विकी OP ऑफलाइन चले गए हैं। यही टाइम में विकी OP कैसे जा सकते हैं ऑफलाइन? कैसे आपके साथी को छोड़ के जा सकते हैं आप? विकी OP आप क्या कर रहे हो? ब्रोको यहाँ पे ब्रोकोड के स्क्रीन में गाइस हमें देखने मिल रहा है OFC के विकी OP चले गए हैं ऑफलाइन। विकी OP ने अपने साथी को छोड़ दिया है यहाँ पे, शायद इनका कोई प्रॉब्लम हो चुका है डिवाइस का। UDA के बंदों ने क्रेटोस के ऊपर यहाँ पे नेड मारने की कोशिश, क्रेटोस के ऊपर ये जा रहा है नेड और क्रेटोस को यहाँ पे नॉक कर दिया है UDA के बंदों को। क्रेटोस ने और इनकी टीम ने यहाँ पे नॉक कर दिया। क्रेटोस के बंदे धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। रिशु को हम लोग देख रहे हैं, रिशु यहाँ पे ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं बंदों को। स्मोक्स आ रहे हैं यहाँ पे रिशु के सामने और यहाँ पे सिंगल स्टोरी में और क्रेटोस यहाँ पे हो जाते हैं नॉक। क्रेटोस को पिक ऑफ किया जाएगा। स्कूबी यहाँ पे पीछे में, स्कूबी के ऊपर स्प्रे ट्रांसफर कर लिया है रिशु ने यहाँ पे। अभी एक और बंदा ऑन स्क्वाड जो है वो अकेला है। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या बोला। क्रेटोस प्रेजल से मर जाते हैं, स्कूबी को तो पिक ऑफ कर लिया था। गॉड एल जो है इनकी हेल्थ बहुत ही लो है। स्कूबी को हम लोग देख रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे स्कूबी ने फ्री फायर मारने की पूरी कोशिश कर दी है और इसके गॉड एल जो है इनकी हेल्थ बहुत ही ज्यादा लो है। रिशु यहाँ पे नहीं वेट करेंगे, गॉड एल को मार देंगे। लेट रहे थे गॉड एल पर, गॉड एल को यहाँ पे कर दिया है खत्म। वहीं पे टीम नंबर 18 अभी यहाँ पे जोन में है, थोड़ी सी डोमिनेंट पोजिशन में देख रहे हैं हम लोग टीम नंबर 18 को। AES के बंदे यहाँ पे हाई ग्राउंड के ऊपर, चले देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। क्या हाई ग्राउंड को यहाँ पे एडवांटेज मिलने वाला है या जोन वाले बंदों को? और AES के माफिया को यहाँ पे पिक ऑफ करने की पूरी कोशिश की गई थी आलिया जाडू ने, पर यहाँ पे नहीं कुछ हो पाया। यहाँ पे टीम नंबर 18 यहाँ पे आराम से बैठ जाएगी, जोन में जाएगी और बाद में आगे बढ़ेगी। टीम नंबर 20 यहाँ पे है। टीम नंबर 20 के OTD के निश्चय जो है वो जोन में जाने की कोशिश कर रहे हैं।
AES के बंदे यहाँ पे आराम से वेट करें। AES को भी जोन में जाना पड़ेगा, AES को जोन में कवर लेना पड़ेगा, पर उनको पहले यहाँ पे टीम 20 को ख़त्म करना पड़ेगा, नहीं तो इनको यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। वहीं पे बाबा ओपी, यहीं पे है बाबा ओपी के ऊपर भी फायर आ रहे हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। तीन टीम, जोन छोटा हो रहा है और जोन में जाने की सबकी यहाँ पे लगी पड़ी है। बंदे जोन में जाने की कोशिश कर रहे हैं, AES के बंदे यहाँ पे टीम 20 को जोन में जाने नहीं दे रहे हैं, पर प्रिंस को यहाँ पे नॉक कर दिया। माफिया यहाँ पे स्मोक में आ रहे हैं, माफिया यहाँ पे स्मोक में आके माफिया ने स्मोक में गाड़ी अटका दी है। माफिया यहाँ पे लेट गए स्मोक में, ओ भाई मेरे भाई, थैंक यू सो मच फॉर सब्सक्राइबिंग गाइज, थैंक यू सो मच फॉर सब्सक्राइबिंग टू द चैनल, आई लव यू ऑल, थैंक यू फॉर भाई क्या बोले भाई, थैंक यू फॉर मेकिंग 700 सब्सक्राइबर, थैंक यू फॉर द 700 सब्स एंड थैंक यू फॉर ऑल द सपोर्ट। वही पे हम लोग देख रहे हैं टीम नंबर 18 वर्सेस टीम नंबर 20 की अभी होने वाली है ये फाइट। 18 का सिर्फ दो बंदे बाकी है और टीम 20 के तीन बंदे। चलिए देखते हैं यहाँ पे टीम 20 के तीन बंदे एक एक स्प्लिट में बढ़ चुके हैं, वहीं पे 18 के बंदे यहाँ पे आराम से होल्ड करे बैठे हैं। 18 के 6-9 जो है यहाँ पे धीरे धीरे आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं गाइस। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं टीम नंबर 20 के बंदों ने यहाँ पे स्मोक्स में पना ले ली है, वहीं पे टीम नंबर 20 के बंदे जो है वो धीरे धीरे यहाँ पे नेट्स मार के इनको प्रेशर में डालने की कोशिश कर रहे हैं। 6-9 यहाँ पे बंदों को देखने की कोशिश, निश्चय ने यहाँ पे देखने की कोशिश कर रहे हैं। अभी 1-2 का स्प्लिट में बढ़ चुके हैं टीम नंबर 20, इनको जाना पड़ेगा जोन में। टीम नंबर 20 यहाँ पे जोन में आ रही है, चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है गाइस। निश्चय यहाँ पे है, निश्चय यहाँ पे वेट कर रहे हैं, निश्चय नीचे है, इनके बाजू से OFC के 6-9 यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं। एक को नॉक कर दिया है, दूसरे को नॉक करने की कोशिश, लेट के फायर मारने की कोशिश की जा रही है और ये विकी ओपी को यहाँ पे खत्म कर दिया है और यहाँ पे टाइटल लेके जाती है OTD की टीम। और निश्चय बहुत ही अच्छे खेले यहाँ पे, ऋषि ने भी बहुत ही अच्छा कवर दिया, साथ ही साथ में जाडू एंड मिस्टर इंडिया। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे ये स्क्रीन हो जाते हैं खत्म एंड थैंक यू एवरीबॉडी फॉर सपोर्टिंग, थैंक यू सो मच फॉर सपोर्टिंग गाइस। और एड गाइस, तो इसी मामले में भाई अपने जश्न में थोड़ा सा गाना बढ़ा दिया जाए और हम यहाँ पे थोड़ी देर के लिए वेट करते हैं और पहले कमेंट पढ़ते हैं। और कितना डिले है मेरे भाई, अप्रोक्सीमेटली 3 मिनट्स का डिले है। Don't give me facts, stop fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's winning. Don't be hopeless and committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your wrong damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions. Yeah, I'ma make this shit hot. Zeus OP, thank you so much, Mrs. Titan Zeus. Thank you so much, everybody, for supporting. Light the shit up. तो हम चालू करते हैं यहाँ पे बूम बम, बूम बम के लिए थोड़ा सा और कुछ तो पी नहीं सकते हैं फिलहाल के लिए तो, बट जरूर जब भी वन के हो जाएंगे गाइस थोड़ा सा गिल्टी करने का ट्राई करेंगे हम। बस हम हमने जैसे आपको बोला कि हम कॉन्सेंट्रेशन अपना हम अपना गाइस फुल कंसंट्रेशन जो है वो जो है अपना इसके ऊपर देंगे, कंटेंट के ऊपर देंगे। सब्सक्राइबर तो हमारे बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे क्योंकि हमें पता है कि हमारा कंटेंट भाई ओपी है, तो सब्सक्राइबर तो इजीली बढ़ जाएंगे। और बाकी बात रहे डिसलाइक्स की, भाइयों जितने लोगों ने भी डिसलाइक किया थैंक यू सो मच कि आपने डिसलाइक किया
एंड यू गाइस आर ऑलवेज वेलकम ऑन द स्ट्रीम। थैंक यू सो मच कि आप लोग हमारे स्ट्रीम के ऊपर आए और आपने इतना टाइम निकाल के हमारे लिए डिसलाइक दे के चले गए। थैंक यू सो मच फॉर दैट। डिसलाइक हमें बहुत पसंद आते हैं। हम जैसे कि नॉर्मली बोलते हैं भाई, जो लोग भी डिसलाइक करते हैं वो हमारे सीक्रेट लवर रहते हैं। एंड थैंक यू सो मच फॉर दैट। वो सीक्रेटली हमारे स्ट्रीम को देखते ही रहते हैं, हर बार देखते रहते हैं। हमें ये जरूर पता है भाइयों, अगर तुम लोग देख रहे हो ये स्ट्रीम सीक्रेटली तो वी लव यू वॉरियर। और चलिए गाइस, तो फिलहाल के लिए यहाँ पे हम बी राइट बैट का स्टेटस लगा देते हैं और जल्दी ही लौटेंगे। तब तक के लिए आप लोग मजा करिए, पानी वानी पी के हम आते हैं यहीं पे अभी। फिर भाई बूम बाम वापस लिविक। Yeah. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no. Something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. Yeah. That's right. Let's go.
Yeah. When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All that is bad, and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Let's wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you want it to be. I feel right, and I'm proud, hype, and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me, till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all other haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, ये गेम को तो भाई ना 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 ना. ओके गाइस, तो आई एम बैक, लेट्स गो, फुल बूम बम मार लेते हैं. ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे हम खेलने वाले हैं अभी. चलिए देखते हैं यहाँ पे कोई है क्या. खाली ऑनलाइन है, खाली ऑनलाइन है क्या. ओ भाई 49 रिक्वेस्ट गाइस, इसमें से अपने बंदे कितने हैं. 49 रिक्वेस्ट ऑलरेडी है गाइस, इसमें से अपने बंदे अगर रहेंगे तो हम एक्सेप्ट करने वाले हैं जो हमें जो देखते हैं. अगर नहीं तो फिर हम नहीं एक्सेप्ट कर सकते हैं, क्योंकि फिर बाद में यार प्लेलिस्ट, अपना प्लेलिस्ट बोल रहा हूं मैं, पागल हो गया, फ्रेंड लिस्ट फुल हो जाती है और फिर अपने बंदे को हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते. आर्कस खेल रहा है, अच्छा आर्कस मैच में. NCS का लगा दो. मिसेस टाइटन ज्यूस, वो पूरा का पूरा सॉन्ग है, एक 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 घंटे का सॉन्ग है, तो फिर वो एक घंटे के सॉन्ग को नहीं लगा सकता हूँ, क्योंकि उसके बीच में एक दो कॉपीराइटेड सॉन्ग भी आ चुके हैं जिससे हमें कॉपीराइट लग चुका है. कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आया है, कॉपीराइट क्लेम आया है, तो उसको हम निकालने वाले हैं बस. तो सॉन्ग को हम निकालेंगे और क्या भाई. ये भाई देखो भाई, हम अकेले खेलेंगे भाई, मैं सोलो खेलेगा भाई. जा जा, तू जाना, तेरे को साइन ऑफ करना है, जा साइन ऑफ कर सर, मैं सोलो खेलेगा. अरे वो मैजिक रिलीज वाले थे कॉपीराइट. जी हाँ, मिसेस शैटन जो उसी में है वो सॉन्ग, वो पूरा का पूरा एक घंटे का प्लेलिस्ट है ना उसमें है. क्या है भाई, मार क्यों रहा है. म्यूजिक ऑफ कर दो. यस, म्यूजिक ऑफ करना बाकी है. थैंक यू सो मच. मिर्चिन थोड़ा दूर है फिलहाल के लिए, उतरेंगे क्रैब ग्रास में. कोई नहीं, आ एक है वही हम बोले, कोई नहीं कैसे हो सकता. सत्ताईस गोली में क्या घंटा में कवर कर पाऊंगा मेरे खुद को, थोड़ा और गोलियां लेना पड़ेगा. गाइस आप लोगों को बोल दूं कि हमें स्कारल थोड़ी पसंद आती है, थोड़ा स्प्रे उसका फास्ट चलता है ऐसे हमें लगता है, बाकी M4 और स्कारल का डैमेज तो सेम ही है. अगर हम कुछ गलत बोल रहे हैं तो हमें ज़रूर उसमें करेक्ट करिएगा, कभी कभी नूप पलते तो हम भी करते हैं. बेस की माँ की बंदे वहाँ पे है, ठीक है
ठीक है, 200 में तो आराम से हो जाएगा। इसको 2x लगाया, पागल हो गया मैं। मादर ऑल राइट, तो जश्न मनाया जाए भाई। यहाँ पे दो बंदों को तो हमने पेल दिया है, अभी दूसरे बंदों को पेलना बाकी है। पर यहाँ पे सीन ये है कि जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, लेवल 2 का हेलमेट वेलमेट तो मिल चुका है। चलिए जाते हैं डायरेक्टली अपना जगह पे, मेडिसिन बोलते ब्रो। अभी स्विच करना पड़ेगा भाई इस कारल को, अभी ये नहीं चाहिए अपने को, अपने को अभी एंकोर चाहिए। थोड़ा सा पीछे से घूम के आते हैं गाइस। क्या बोलती है पब्लिक, यहाँ पे थोड़ा सा पीछे घूम के लिविक में खेलते हैं।
पागल मरने आए थे क्या? रात का हेलमेट है साले के पास। हाँ इनके लिए तो मैं आराम से पिक ऑफ हो सकता था, पर इन्होंने पिक ऑफ नहीं किया, वो इनकी गलती, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। तो फिलहाल के लिए इसको ड्रॉप कर देता हूँ, और हमें चाहिए ये, हमें ये नहीं चाहिए, ये चाहिए और ये चाहिए। 5 नेट तो कम से कम है हमारे पास में। एक और ड्रॉप करता हूँ, चलो गाइस हो गया अपना काम। गाड़ी भी मिल गई, सब मिल गए भाई, बूम बाम। ग्यारह बंदे बाकी, यहीं पे एक बंदा। मादर जात साला, हराम का पिल्ला साला, मर तू साले, तू भी मर साला, कैंपर साले, बड़े भट मादर जात कैंपर साले, हट साले। ज्यूस ओपी, थैंक यू सो मच मैसेज स्टार्टिंग ज्यूस। खेलोगे क्या? काय है का विप्लेश? अरे है किधर भाई, किधर है भाई, वेर आर यू ब्रो? बूम बाम भाई, क्या ही बताए। अरे पागल एम हेर। अच्छा ओके ओके, यू आर एट वर्क, ठीक है ठीक है भाई, क्या ही बताए भाई, क्या ही बताए। अरे मिसेज टाइटन जूस ऑनलाइन देखा तो मैं रिक्वेस्ट भेज दिया, बोला कि साथ में खेलते हैं हस्बैंड वाइफ। क्या रे तुम भी, कैसा गुंडा बनेगा भाई, दो नंबर कैसा गुंडा बनेगा ये बता। तू तो और अच्छी हो रहे बे भाई, तू ही था क्या वो जिसने मेरे को मारा नूप? अच्छा वो नहीं, वो प्रो कैंपर था ना, उसका नाम प्रो कैंपर था, वो तो नूप मनीष है। भाई इधर एक क्वेश्चन पूछना था, उसका आंसर दोगे? हेलो भाई, ओके ठीक है, उसका आंसर दोगे ना बराबर? ठीक है एक मिनट में आपको आंसर पूछता हूँ, इसके पहले तेरा दोस्त को रिप्लाई करता हूँ। अरे आ तो तू T1 प्लेयर से हरी खेते,
ते माना लाज वाटे। अच्छा भाई मैं कभी खेला नहीं टीम प्लेयर के साथ में, ठीक है? तू ही है वो जो जरा पीएमसीओ और सब में जाता है, मैं तो नहीं खेलता हूँ। आई वॉज प्लेइंग अर्लियर रे, बट जस्ट बैक केलं म्हणून अजून ऑनलाईन दिते। अच्छा ओके ओके भैया, आपको फॉलो किया है तो आपके हिसाब से पबजी कोरियन बंदों को खेलना चाहिए कि नहीं? मनीष भैया एकदम ओके जेन्युइनली आंसर दो, बोलो बोलो बात करो। एक दो दो बंदे उतर चुके हैं, थोड़ा आगे बढ़ो भैया, आगे बढ़ने का टाइम आ गया है। ये मोदी का टाइम नहीं है, मोदी देश को पीछे लेके आता है, हम आगे बढ़ते हैं। मेरे तो लग गए, मेरे तो लग गए, मेरे तो लग गए। एक नॉक है, आजा जल्दी साले को खत्म करते। बूम, देखो हम क्लोज रेंज का फाइट नहीं ले सकते, ठीक है? हमारे पास में वेक्टर है जो कि मिड रेंज के लिए ठीक नहीं है। चल बे, क्या फायर मार रहा है बे, ये कौन है? नीड आया, देखा? गन मिल जाए इनको, फिर पेलते हैं बराबर। I got supplies. अरे भैया कभी दोगे, फिर कल दोगे का? बताओ तो सही, यहाँ गन है करके का कर रहे हो आप? चलिए कोनो बात नहीं, हम आते हैं अभी, जरा 5 मिनट दीजिएगा, जरा AKM लेके आते हैं। भैसन बंदे कहाँ पे हैं ये बताओ। अभी नेड स्कॉन मार रहा है Watch आपके out. ऊपर, नेड स्कॉन मारे जा रहा है। Enemies ahead. अच्छा उधर नेड चल रहा है, इसकी माँ का साकी माँ का हक दिए। Enemies ahead. भैया नूब सच में हो क्या? Enemies ahead. हाँ हाँ रुकिएगा, आ रहे हैं हम। पागल है क्या तेरे को बचाने के लिए? अभी कैसा बचाएगा? नीचे उतर, नीचे उतर, नीचे उतर। नहीं उतर सकता है ना? No. क्या भाई, अभी तो मरना पड़ेगा भाई, दोनों को मरना पड़ेगा अभी तो। चल यार Watch out. बेकार, वॉच आउट कर रहे हैं, बंदा है यहीं पर। साले के पास में विच का कॉस्ट्यूम है तो हम काहे ना ले, बताओ। निकल, मौली मार रहा है साला ससुरा।
Form up on me. मैं तू मर गया अभी क्या फॉर्म अप करेगा? अच्छा कुछ बोले क्या? ओके ओके एक मिनट रुक जाओ जरा देखते हैं क्या बोले. रुको जरा टाइम पास करते आई मीन टाइम प्लीज करते. क्या करे भैया तो वेक्टर को ड्रॉप कर लेते हैं. हाँ ये का पकड़ लेते हैं ये जरा अच्छी लगती है. मैं बम्बाड़ी डाल दी भाई अपनी बम्बाड़ी इज इम्पोर्टेंट. वेयर द फक इज द बम्बाड़ी? ब्रो 1v1 खेलोगे? नहीं मेरे भाई आप मेरे को मार देंगे मैं नूब हूं. आप प्रो हो नहीं मेरे भाई. विप्लैश भाई मेरी इज्जत मत निकाल. मेरी इज्जत मत निकाल मेरे भाई. मेरे को बहुत डर लगता है ऐसा कोई आएगा मेरे सामने तो. फ्रेंडली यार नहीं यार. फॉर्म अप ऑन मी. फ्रेंडली नहीं यार नहीं खेल सकता हूँ मेरे भाई. फ्रेंडली भी नहीं खेल सकता मुझे डर लगता है यार. यार आप लोग हमें पेल देते हो यार बूम बाम कर देते हो यार. बाय द वे वेलकम टू द स्ट्रीम यार. मजे करो एंजॉय करो भाई स्ट्रीम के और क्या. बेड बोलते ओ नेक्स्ट लेवल बेड बोलते भाई गलत. ओ भाई गलत. ओ भाई नेक्स्ट लेवल बेड बोलते भाई नेक्स्ट लेवल बेड भाई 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 अभी जो बंदा बोलेगा बोलेगा बहन का टका साला कैंपर ऐसा वैसा वैसा. हाँ भाई हूँ मैं कैंपर एक नंबर कैंपर. आई लव कैंपिंग. कैंपिंग इज इन माई खून. अरे रूम कार्ड है टेंशन मत ले बड़ी. मेरे पास पे 30 दिन का रूम कार्ड पड़ा है भाई. टेंशन लेने का जरूरत नहीं है हमें. पर कोई बात नहीं आप बोल रहे हो आई लव यू वेलकम टू द स्ट्रीम भाई. एंजॉय करो मजा करो. आई नेवर प्ले 1v1 बिकॉज मुझे मेरी इज्जत नहीं गलानी है. समझ लो ना समझ लो यार मेरे भाई. Impressive. भाई मुझे ऐसा पूछो काशी. इसकी माँ का ये टट्टी कहाँ से आया बे साला हरामजादा. साले बिना पूछे आ गया बे तू. भाई जी फाड़ दी हमारी तो इसने. स्कारल हग दिया. भाई इसको मेरे पास में यार कोई यही नहीं है. नेक्स्ट गेम स्लॉट है जी हाँ जरूर खेलेंगे साथ में खेलेंगे भाई. साथ में खेलने के लिए क्या है बस 1v1 मत बोलो भाई मेरे को बहुत डर लगता है.
क्या है ना भाई, हमारा कॉन्फिडेंस अभी तक बढ़ा नहीं है। Choo -choo, all aboard. Next stop, the safe zone. आ ये भाई भाई मेरे भाई, तू फिकर ना कर, उसके आगे तो तुम्हें पता है क्या बोलना है। ओके Enemies ahead. देख लिया हमने उसको। एक अच्छा स्पॉट। Enemies ahead. कहाँ पे? हाँ। अरे भैंस का। Enemies ahead. हाँ दिया स्प्रे ना। सिर पे देख। हाँ किधर? सिर पे सिर पे। सिर पे? इधर ऊपर? ले राइट राइट। यहाँ पे लेफ्ट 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 यहाँ पे लेफ्ट लेफ्ट यहाँ पे। ओबे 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 ये तो लेटा हुआ है बेस की। भाई भाई नेक्स्ट लेवल स्कैम। भाई नेक्स्ट लेवल स्कैम। भाई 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 ओपी भाई। थैंक यू मेरे भाई, मैंने तो देखा ही नहीं उसको। कहाँ पे भाई, कहाँ पे जा रहे हो भैया? तेरे तो भाई ये तो स्कैम ही हो गया था भाई अपना तो। गलत भाई, गलत स्कैम, बहुत बड़ा स्कैम, गलत स्कैम। अरे सर क्राउच कर, अरे भाई प्रैक्टिस कर रहा हूँ भाई, प्रैक्टिस कर रहा हूँ मेरे भाई। ठीक है क्राउच करके स्प्रे देते हैं। ठीक है हाउ डू आई जॉइन द टीम? वुडी कास्ट। अरे भाई वुडी आ गए हैं ब्रो। टीम कोड का जरूरत नहीं मेरे भाई। एक बार मेरे को रिक्वेस्ट भेज दो, एक मिनट रुक जाओ, मैं आपको मेरा आईडी बता रहा हूँ, उसके ऊपर रिक्वेस्ट भेज दो। रुको अभी आईडी की तरह। हाँ ये आप मेरे भाई, यहाँ पे आईडी है ज्यूस, सो जाओ नींद की बहुत जरूरत है। मर्सी गेमिंग भाई, मैं आपको रिक्वेस्ट भेजता हूँ, आप एक्सेप्ट नहीं करते। मर्सी मेरे भाई बता तो सही यार, तेरा आईडी कौन सा है? 49 रिक्वेस्ट है मेरे भाई, 49 रिक्वेस्ट है यार, क्या करे? आप बताओगे तभी तो एक्सेप्ट करूंगा, सबकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट नहीं कर सकता हूँ ना यार। मनीष बाद में खेलते हैं मेरे भाई, बाद में खेलते हैं। मनीष मेरे भाई बाद में खेलते हैं ना, मनीष बाद में खेलते हैं ना। मौसी बाय द वे आपका नाम क्या है? डार्क बॉस। ठीक है कहाँ पे है आप? यहाँ पे किधर हो? नहीं है यार, रिक्वेस्ट आए हैं मुझे बहुत सारे पर उसमें आप नहीं हो। नहीं हो यार किधर हो? नहीं है। आज ज्यूस प्रो बन के ही सोएगा अरे भाई ज्यूस प्रो बन के नहीं सोएगा मेरे भाई। अरे विप्लैश भाई जरा बता यार, क्राउच करके थोड़ा सा हिप फायर का ये होता है क्या? थोड़ा अपना नॉर्मल फायर, मेरे को ये सब पता नहीं रे, मैं खेलता नहीं हूँ कस्टम पे, मैं मजा करता हूँ बस। शाहीन मेरे भाई रिक्वेस्ट भेज दो यार। हेलो मनीष बाद में खेलते हैं, बाद में खेलते हैं मेरे भाई। थोड़ा दूसरा एक बंदा आ रहा है उसके पास में खेलते हैं। ठीक है चलो चलो बाय, रिक्वेस्ट भेज दिए एक्सेप्ट कर लो, तो बाय। ठीक
मेरा स्पॉन है बड़ी। ओ ओके स्पॉन, ओके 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 भाई एग्री कर लिया, आ जाओ। क्राउच कर ले मूवमेंट स्लो होते करके, मूवमेंट स्लो होते कंपेयर टू स्टैंडिंग। ओके ओके ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है भाई, ओके डन। बूम बाम फिरो लेवल। बाहर चला गया क्यों? बाहर क्यों क्या? हाँ ये भाई क्या हाल है? चले रेडियो तो स्टार्ट करते हैं, तुम लीडर हो। आवाज आ रही है? ये गाय कटना वाले माए ना, गाय कटना वाले थे। गूगल गाय नहीं थी कौन थी अपनी? जर्सी जर्सी गाय जर्सी गाय है मेरे भाई। भाई आपका कॉस्ट्यूम देख के पब्लिक बोल रहे हैं गाय कहाँ से लेके आया। ओ भाई एक मिनट मेरी कुछ भेजता हूँ। हेलो भाई माइक बंद है क्या? आवाज आ रही है? हेलो चेक माइक चेक माइक चेक। ओ भाई भाई गंदी आवाज। हेलो। हाँ भाई पीछे कुछ चल रहा है क्या? फैन हाँ भाई, चल रहा है क्या? एक मिनट को रिस्टार्ट करता हूँ बड़ी। ठीक है एक मिनट जस्ट होल्ड अ सेकंड। तो भाइयों हमारे नए दोस्त आ चुके हैं यहाँ पे खेलने के लिए, बूम बाम करने के लिए। चलिए देखते हैं जरा दोस्त के स्टैट्स। ओ भाई 5 की गिड़ी रखी है बंदे ने गाइस, बूम बाम वाला बंदा है। स्क्वाड में 5 की गिड़ी रखी है, 100 गेम खेल चुके हैं। ओहो ओके अभी नया नया स्टार्ट किया है। कोरियन अभी स्टार्ट किया क्या? हाँ ब्रो, मेरा ये अपना ग्लोबल तो बैन ग्लोबल हो गया चला पता गया, है ब्रो। ग्लोबल के टट्टे लगा दिए भाई बंदे ने। चलो कोई बुरी बात हालत है भाई, बहुत बुरी हालत है। कोई अरे बात नहीं। आप अरे तो गॉड हो यार। आ ये भाई मेरे को मारो। करे लिविक डाउनलोड किया है ना? हाँ ब्रो, चलो फिर बूम बाम लिविक। आप क्या बोल रहे थे? वो क्या आ रहा है आपके इसमें? समझा नहीं मैं क्या आ रहा है। अरे नहीं आपका वो कॉस्ट्यूम देख के ना बंदे बोल रहे हैं जर्सी गाय कहाँ से लेके आए, डायमेंशन अरे यार ये और तो मिल गया, का मैंने तो चलो कॉस्ट्यूम भाई। मिथिक है। अच्छा मिथिक है ना, तो मैंने पहन लिया। अच्छा ओपी है। आप कहाँ क्रैबरा से से ब्रो? अमीर सिंह, मैं बॉम्बे से। नाइस, नहीं बॉम्बे में कहाँ रहते हैं? बॉम्बे में भाई अभी सब नहीं बता सकता हूँ ना, वैशन लाइन बता दो। अच्छा वैशन लाइन ना, ठीक है भाई वही ऑन द मतलब मेरी साइड से। नाइस नहीं, जी जी ब्रो। अच्छा एक नंबर ना भाई, फिर वैशन लाइन में रहते हो बॉम्बे में? हाँ ब्रो ओपी साउथ बॉम्बे साइड समझ गए। आप कौन सी डिवाइस पे खेलते हैं बाय द वे? मैं अभी आईफोन 11। ओके जी जी चलो आपको फॉलो किया है। कहाँ लूँ? पावरप्लेन लूँ? जहाँ पे पावरप्लेन बहुत दूर हो जाएगा, क्रैबरास पे ले लो। मशीन लेता हूँ हाँ चलो। चलो मिशन ले लो, 5 बिल्डिंग्स ले लो, मेन बिल्डिंग मत लो, वहाँ पे लूट नहीं अच्छा एक मिलेगी काम मेन करो, आप बिल्डिंग बुढ़ा में। लो यार, मैं थोड़ा बुढ़ा ठीक है चलो लो यार, और बुढ़ा लो मैं माता का। बंदे हैं दो बंदे हैं ऊपर, यही पे है।
नीचे ये मेन बिल्डिंग है, जाने दो आराम से, कोई बात नहीं। बड़ी गन के नाम पे कुछ नहीं है। डीपी मिला मेरे को ना, सिर्फ एक शॉटगन यहां मिला यहाँ पे। ये थ्री स्टोरी में जाओ, इसमें जाओ, इसमें मिलेगा जा चांसेस ज्यादा है। थोड़ा संभल के वहां पे ओपन है। ओके ओके 1684 है, 1684 ले लेता हूं। और एक शेड तुमको अभी फिलहाल के लिए जरूरत नहीं है फोरेक्स की, चलेगा। सामने बंदे हम लोग नजदीक जाके मार गए। हाँ वो लोग अपने ऊपर भाई नजर लगा के बैठे हैं। क्या करते हो भाई? आमर नहीं है मेरे पास में एक भी। अबे मैं अटक गया। हाँ उतर गया, एक हेड लग जाऊंगा मैं फूट जाऊंगा। वीडियो पे नहीं ये इसकी पीछे। हां देख लिया। वॉच आउट डैमेज दे। नेट नहीं मिला, मैं तो नेट ड्रॉप कर लेता। एग्जैक्टली वही चीज है। पीछे में एक बॉट है। एक नंबर छत पे जाए। मैं हिट है, हिट है, हिट है, टैग्ड है बहुत गंदे से। गुजो गुजो घुस रहा हूं मैं। मेरा दो ही है, नेड मार रहा है तब। स्मोक डाल दिया। कहां पे है साले? ऊपर है क्या? छत के ऊपर गए। रिवाइव हो गए, रिवाइव हो गए, कोई बात नहीं। डेड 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 डेड। गाड़ी आ गई। मार्क द लोकेशन। एक नॉक गया, वो गया, वो सिंगल था। वो भाई गलत सीन भाई। ये लो 3x 2x सब डाल रहा। एक मिनट रुको, ये वेक्टर वाला बॉट है। ऐसे कैसे ब्रो? एक और बॉट आया, मार दो मार दो। फोरेक्स ड्रॉप करो आपके लिए। हाँ फोरेक्स है, फोरेक्स ले लिया मैंने। 4x मिल गया है। अभी बैंडेड्स मार रहा हूं, हेल्थ नहीं है मेरे पास। मेरे पास क्रिकेट ले लो, मेरे से क्रिकेट लो, इधर आओ। हां ड्रॉप करो, ले लो। थैंक यू। इसके पास में M4 थी ना एक, इसके पास में थी, वो इसी इधर थी क्या? ए भाई इसके पास तो गॉडली गन है एकदम। डीपी डीपी तो हमने ड्रॉप कर ली। एमो है तो मैं 7 का, मैं तुमको M4 देता हूं। 7 का एमो है भर भर के, 25 है। ये लो, ये लो, M4 ले लो। एमो ड्रॉप कर रहा हूं। और एक भी ड्रॉप कर दो। नाइस,
ओ बूम बम ड्रॉप गिरा अपने पीछे वॉच आउट उठना है नहीं चलो निकलते हैं पीछे बंदे यहां पे वॉच आउट लेवल 2 का हेलमेट नहीं है भाई लेवल 2 का हेलमेट चाहिए आओ मेरे पास आओ इधर है आ रहा हूं वॉच आउट और ये लोग को पुश करते आ गए वो लोग राइट साइड के रिज के पास में है मैं यहां पे जा रहा हूं ठीक है गाइस मैं करो तो चले बंदे इधर क्या बात कर रहे हो हां कमेंटेड नो फॉर एक नंबर बूम बम बॉट आगे चले हाँ चलो पावली अपने को आगे बंदे दिख जाएगा यहाँ पे बंदे मेरे को लग रहा है पता नहीं क्यों फायर तो यही से आई थी ना यहाँ पे बंदा छत के ऊपर बॉट है यहाँ पे अंदर मार्क द लोकेशन यहाँ पे आ गया मेरे पास में ड्रॉप ये साइड में वॉच आउट मैं गाड़ी लेके आता हूँ नीचे गाड़ी है ओके मैं ये जगह थोड़ी हिल बंदे यहीं पे हैं बंदे यहीं पे इधर है वॉच आउट फायर कर रहे हैं मैं को क्या फायर उधर ही कर हाँ बहुत फायर कर रहे हैं चलो भाई ओ भाई ओ भाई आगे रुको मैं शायद एक नॉक कर एक नंबर किल्ड हो गया भाई डायरेक्ट ऐसे छत के ऊपर एक बंदा देखा हमने ओपी चलो जोन में भी आ गया हम जा रहा हूं ठीक है हाय ये 12 बंदे अभी तक बाकी है आ जा रहे हो विक्की बूम बाम आधी लॉबी तो हम लोग ही खत्म कर रहे हैं भाई भाई तुम गॉड हो यार ऐसा थोड़ी चलेगा ब्रो ऐसा थोड़ी चलेगा चलो ग्रोनहस में कोई नहीं है यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं फिलहाल के लिए तो ओ बंदे दिखे यहाँ पे डीपी से मार सकते हो मारो मैं अपनी गाड़ी लेके आ रहा हूं मेरे को विजन नहीं है विजन दे रहा हूं मैं वहीं पे रिज के पास में बंदे लेटे हुए हैं तो लेफ्ट से आ रहा हूं मैं हां ठीक है मैं जा रहा हूं अभी आगे हां एक दिख गया फेलो इसके पीछे गया वॉच आउट मैं आ रहा हूं आ जाओ गैस वाला आउट बेटा भाई गिली जिंदाबाद एक मिनट एक मिनट बंदा अंदर है घर के अंदर बंदा यहीं पे सामने इसके वॉच आउट
भाई लिट है, लिट है, टैग्ड है, फुल टैग्ड है। मैंने देखा, ओके साइड में भी राइट वाले को भी देंगे। नाइस वन, पीछे वाला पीछे से आएगा, राइट से आएगा, तुम्हारा राइट आएगा, मैं लेफ्ट देख रहा हूं। एक नंबर मेरे पीछे, एक बंदा यहां पे, वॉच आउट। ओपी, चलो ये लोग खत्म हो गए, गाड़ी लेके आ रहा हूँ। मिसेस टाइटन ज्यूस, ज्यूस आज कितने बजे तक खेलोगे? ये लास्ट वाला है, ये लास्ट वाला है। ओ भाई, ओ भाई, ये बंदे ओ भाई मारो, मुझे मारो। आइए भाई मिसेस टाइटन ज्यूस, ओ भाई मुझे मारो। सात सौ हो गए तो कुछ तो सेलिब्रेशन चाहिए कि नहीं? चलो आगे बढ़ते हैं, इसमें चेक करो, मोस्ट प्रोबब्ली इधर रहेंगे बंदे। दो ने यार, ओ भाई अंदर, नाइस वन, नाइस वन, नाइस वन, नाइस वन। मैंने तो इसमें ऐसा नहीं एक्सपेक्ट ही नहीं किया था, ये सब सोलो कहाँ से आ रहे हैं भाई? आगे मेरे सामने बंदा यहाँ पे, वॉच आउट, संभाल के। नहीं कर रहा, दोनों फाइट ले रहे हैं, ठीक है, वहीं पे वो। मुन्ना ऐसे नहीं बोलते ब्रो, ऐसे थोड़ी चलेगा ब्रो। जी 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 जी, चलो भाई कल खेलते हैं वापस। श्योर भाई, श्योर भाई, आपको रिक्वेस्ट हो गई थी। ओके, विल प्ले अगेन, विल प्ले ड्राइवर, विल प्ले, गुड नाइट, गुड नाइट। जी जी, गुड नाइट, गुड नाइट। बेबी के साथ करो सेलिब्रेट, हाँ करेंगे करेंगे, सब करेंगे। आइए भाई मारो मेरे को। और गाइस तो यहाँ पे हमारा ये एंडिंग थोड़ा सा अच्छा हो गया है, जैसे कि हमारा नॉर्मल एंडिंग होता है वैसे एंडिंग नहीं हुआ है, हम ये मैच जीत चुके हैं भाइयों। फिर बूम बाम ऑलरेडी हो चुका है, लेट्स गो। फिलहाल के लिए तो आज का स्ट्रीम हम कर देते हैं यहीं पे बंद, कल मिलेंगे वापस से 10 बजे यही टाइम पे और यही चैनल के ऊपर, ओपी कमेंट्री के साथ में, ओपी कास्टिंग के साथ में, ओपी टीम्स के साथ में। अगर आपको कॉन्ग्रेडेटर्स के स्क्रीम्स देखने हैं, T1 के स्क्रीम जो चलते हैं वो अगर आपको देखने हैं तो जरूर आइए यहाँ पे, विजिट करिए हमारे चैनल के ऊपर। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू आज तला वी स्टार, टेक केयर गाइस, एवरीबॉडी स्टे सेफ। She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless, cashing all my checks, rich. Tickies on my neck, shit. She's on the offensive, I do not know my set list. Still I'm gonna get lit, yeah I have a death wish. Live until I'm breathless, I'ma stay progressive. She gon' stay obsessive, life is so expensive. Do everything excessive, I think my brain's defective. Yeah. Can't think when she's aggressive. Yeah, she snuck into my section. Yeah, you think I'd learn my lesson? Yeah, and we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You
want it, girl, then show me, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep, yeah. No, we ain't getting no sleep, yeah. She's sitting up in the front of the class, using that ass, she gonna pass. Keeping her pad and her pen in her lap. She been so bad with the men in her past. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had. Like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves them guessing. They don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving every lesson. With hands-on sessions, points for attendance. She asks a lot of questions, I answer with my presence. I sit back while I'm texting. Said she wants to get it in, said she'll bring her best friend. Know what happened next, man. You know what happened next, man. Treat her like a guest, man. Rolling out the best, man. She had a confession, yeah. She wanna stay for a minute. She wanna play for a minute. She wanna slay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And now I'm all up in it. No sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep, yeah. No, we ain't getting no sleep, yeah. No sleep, no sleep. Got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I-